side that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And forget it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that happens in it. Damn man, I'm all that, yeah I'm all that. Looking for that whip, yeah that what you call that. Tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Yep. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup, that's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. Live a life.
chair if I capsize. Oh no. They all thought I wouldn't make it. They all think that you're faking. But seeing ain't believing. I know now. I take all your stupid. Burn it as my fuel, yeah. Cause we're running out of time. So I'm gonna make it mine. The chosen one, I'm not the one to underestimate. I want the throne, I learn to crush obstruction, rush the barricades, levitate. Got it tatted on me, told them follow me. They see the vision, now it's 2020. Clear as tile laces, clear as day. No longer move around in fear, disarray. Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the pains, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades, yeah. Obstruction, rush through barricades, levitate. Got it tatted on me, told them follow me. They see the vision, now it's 2020. Clear as tile laces, clear as day. No longer move around in fear, disarray. Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up. तो भाई लोग, स्वागत है आपका फिर से एक बार आपके भाई के कास्टिंग पे. और यहाँ पे आज अपन कास्ट कर रहे हैं नर्ड स्पोर्ट्स का ऑफिशियल T1 स्क्रीम्स, जहाँ पे अभी तक 69 बंदे जुड़ चुके हैं. मिरामार का मैप है, मज़ा आने वाला है आज का मैप और आज का गेम देखने में. गाइस, जिसने इसने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है, ज्वाइन कर दो. एंड जो जो बंदे नए आए हैं अपने चैनल पे, डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. आपके भाई का नया चैनल है तो थोड़ा सपोर्ट कर दो चैनल को. नीचे दिखवाओ, मेरे को देखना है मेरी टीम वाले आए कि नहीं. अरे हाँ, दिखाता हूँ भाई. ये लो, क्या कौन सी टीम? 1007. यस, ये देखो आ गया आपकी टीम. आपकी टीम में आई थिंक मियाँ खलीफा भी है, तो आपके टीम के चांसेस ज़्यादा है चिकन डिनर निकालने के. और गाइज, आप अगर जब मैसेज कर रहे हो स्ट्रीम में डिले, बहुत सारा डिले है उसमें, तो आपको एक मिनट, आई थिंक एक मिनट का डिले, तो एक मिनट बाद ही आपको मैं रिप्लाई दे पाऊंगा. एक मिनट बाद ही ये चलेगा, आपको मैं रिप्लाई दे पाऊंगा. सो थोड़ा सबर करो, सबर रखो, थोड़ा पेशेंस रखो. सत्यपाल सिंह चौहान, सत्यपाल भाई वेलकम टू द स्ट्रीम, स्वागत है आपका इस गरीब के चैनल पर. वर्ड्स गेमिंग टीम क्राइम ओपी, वर्ड्स भाई आपका भी स्वागत है इस स्ट्रीम पर और इस चैनल पर. अरे मॉड्स है कि नहीं, मॉड्स किधर गए सब? 77 बंदे अभी के लिए जुड़ चुके हैं. जल्दी जल्दी ज्वाइन कर लो गाइस, जिसने इसने ज्वाइन नहीं करा है जल्दी जल्दी ज्वाइन करो. और ऐसे ही रेगुलर स्ट्रीम के लिए और रेगुलर स्क्रीम्स के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में नर्ड स्पोर्ट्स का डिस्कॉर्ड लिंक है, वहाँ पे आप ज्वाइन हो जाओ. डिस्कॉर्ड लिंक ज्वाइन करो, वहाँ पे डेली T1 T2 आपको खेलने का मौका मिलेगा. जहाँ पे किसी भी तरह की आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी वो आपको स्ट्रीम पे मिल, डिस्कॉर्ड पे मिल जाएगी. वहाँ पे आप किसी भी, मतलब बहुत कोऑपरेटिव बंदे भाई, आप जाओ वहाँ पे, किसी को भी पूछो आपको, मतलब जनरल चैट में भी आप मैसेज डाल देते हो तो आपको वहां से रिप्लाई मिल जाएगा आपको. और डिले रखा है स्ट्रीम में, ताकि जो कुछ बंदे क्लेम करते हैं कि स्ट्रीम स्नैप होता है वो सब होता है, इसलिए तो डिले रखा है, तो उसका भी कोई सीन नहीं है अभी. हेलो, बोल बोल. वो एक मिनट, हमारा माइक बंद कर. बोल. नाइस वॉइस. अरे इंडियन आइडल में गया था मैं, मेरे को लिया नहीं उधर उन्होंने, मैं इंडियन आइडल में था. नीचे कर दे भाई. भाई क्या नीचे करूँ, ऐसे तो नहीं होता ब्रो.
और दिखते हैं 80 बंदे जुड़ चुके हैं गाइस, जिसने अभी तक ज्वाइन नहीं करा टाइम पे ज्वाइन करा करो आप, मतलब लेट ना हो और ऐसा ना हो कि भाई आपका कोई टीममेट्स लेट ज्वाइन करे और फिर वो आपके स्लॉट में ही ना आ पाए और फिर क्या बोल सकता हूँ, फिर आपके साथ खेल नहीं पाएगा, तो ऐसा ना हो, इसलिए टाइम पे ज्वाइन करा करो, बस यही बोलूंगा मैं। और यहाँ पे शुरू हो चुका है आज का मैच, अभी का मैच, अभी देखते हैं यहाँ पे कितनी टीम्स कैसे कैसे परफॉर्म करती है सभी टीम्स, मजा आने वाला है आज। अरे एक मैंने दिक्कत कर दी थी, एक सेकेंड, आपको इन गेम साउंड नहीं आएगी, तभी मैं सोचा ऐसा क्यों हो रहा है। चलो ओके, वी आर रेडी टू गो। एट्टी थ्री बंदे सारे जुड़ चुके आपके सामने, अभी इनको तो फ्लाइट पथ दिख गया होगा लेकिन अपने को बाद में दिखता है, तो फ्लाइट पथ का मैं अभी आपको कुछ बता नहीं सकूंगा, या फिर अभी के लिए तो आपको बता नहीं सकूंगा। क्या हुआ, किसको क्या हुआ, किसी को कुछ नहीं हुआ। और गाइस थोड़ा स्ट्रीम में डिले, तो आपको रिप्लाई थोड़ा देर बाद मिलेगा, सो हैव सम पेशेंस, थोड़ा सा सबर करो। और गाइस जो जो देख रहे हो यार, बंदे नए नए बंदे अपने चैनल को जुड़ रहे रुको जरा सबर करो। ले और फ्लाइट पर देखते, फ्लाइट पर चलता हुआ तोरे अहमुदा की तरफ से निकलते हुए वाटर ट्रीटमेंट हासियंदा सैन मार्टिन पावर ग्रिड मोंटोनिवो पिकाडो लेड्रिलिरा और चुमासिरा और वेल्डेल मार्क की तरफ खत्म होता हुआ। यहाँ पे काफ़ी सेंट्रलाइज पाते, तो सभी टीम्स को अपने ड्रॉप लोकेशन यहाँ पे एक्सेसिबल होंगे, सभी तरफ वो जा सकते हो, सभी मतलब अपने टीम्स अपने अपने जगह पे जा सकते हैं, अच्छा लूट कर सकते हैं। लेकिन जो टीम्स लॉस लियोन्स लैब इंदिता और इम्पाला ये साइड जाना पसंद करते हैं उनके लिए दिक्कत होने वाली है, उनको व्हीकल लेके ही जाना पड़ेगा, व्हीकल का एक ऑप्शन उनके पास है। लेकिन जैसे कि अपन पहले से देखते आ रहे हैं कि व्हीकल फाइट होती ही होती है, जिसमें अर्ली कैजुअलिटीज अपने को देखने को मिलती है, और वही अर्ली कैजुअलिटीज आपको बाद वाली फाइट में सर्कल के छोटे होने के बाद वाली जो फाइट होती है वहाँ पे आपको दिक्कत दे सकती है। अभी के लिए तो सभी टीम जा रही है, सभी टीम्स का चल रहा है भाई, किधर किधर क्या क्या किधर किधर उतरती है देखते चलो। टीम नंबर 18 के पास मेरे को बंदे दिख रहे, शायद वो उतर चुके हैं उनके पास। टीम नंबर 6 के बंदे IGS का स्क्वाड है, और 6 के बंदे आई थिंक आगे जा रहे, तो देखेंगे अभी ये फाइट कैसे निकलते हैं। 6 के बंदे कहाँ पे, ओके मी के बंदे यहाँ पे, ओके ये क्या हो रहा था, ओके थोड़ा सा चलो, मी के बंदे उनके पास में काफ़ी, यहाँ पे उनका फाइट चलेगा ही चलेगा। टीम नंबर 6 और टीम नंबर 18 के यहाँ पे आपके सामने फाइट अर्ली में देखने को मिलेगा, लेकिन अगर कोई स्क्वाड यहाँ पे फॉल बैक करती है तो अर्ली कैजुअलिटीज अपने को देखने को नहीं मिल सकते। 23 टीम्स आज के मैच में होगी, जहाँ पे फर्स्ट ब्लड जाता हुआ 31 डेथ लोक ने यहाँ पे एक बंदे को नॉक करा है। 31 के बंदे कहाँ पे देखना चाहूँगा मैं, 31 क्या बंदा, 31 ओके 31 के यहाँ पे बंदे डेथ लोक ने यहाँ पे एक बंदे को नॉक करा था, डेथ लोक को देखना चाहेंगे यहाँ पे। ओके यहाँ पे प्रोमिथस ने हंटर को नॉक करा है, ओपी हंटर नॉक हो जाएंगे। टीम नंबर 20 यहाँ पे डोमिनेशन में आती हुई, टीम नंबर 24 को काफ़ी दिक्कत दे रही है, और ये यहाँ पे कुछ पबजी का ग्लिच चल रहा है इसलिए वो बंदे नहीं देख रहे। लेकिन यहाँ पे 24 टीम नंबर भी थोड़ा दिक्कत में फंसती हुई, ब्लेज एलईडी यहाँ पे, सॉरी हाँ बाज लियो यहाँ पे नॉक पड़े, उनको रिवाइव देना चाहेंगे, लेकिन उनका किल कन्फर्म करने देते लोग भी आ सकते हैं। लेकिन IGS के गोकू ने यहाँ पे एमी के बंदों को नॉक कराए और इंस्टेंट फिनिश करना चाहेंगे, किल अपने लिए कंफर्म करना चाहेंगे, लेकिन यहाँ पे 3 स्क्वाड है तो डेड शॉट काफ़ी बंदे उनके दूर है, तो आई डोंट थिंक वो रिवाइव करना पॉसिबल करेंगे। वो बाज लियो यहाँ पे जा रहे थग भाई के पास, थग भाई उनका किल कंफर्म करके अपनी टीम के लिए किल कंफर्म करना चाहेंगे। और ये जो फाइट चल रही थी 18 नंबर की, यहाँ पे फाइट देखते हैं, IGS के दो बंदे खत्म हो चुके, मनीष भाई और गोकू भाई यहाँ पे खत्म हो चुके, लास्ट बंदे बैड बॉय थे, बैड बॉय उनके काफी क्लोज थे, बैड बॉय भी खत्म हो जाएंगे मी के बंदों के तरफ से। अभी लास्ट बंदे बचे, यहाँ पे क्या फाइट निकल पाएंगे, और
वही बंदा फाइट था जहां पे भाई कतई ओपी यहाँ पे नाइटमेयर ने खत्म किया, लेकिन ये अर्ली कैजुअलिटीज होती हुई अभी नाइटमेयर अपनी टीम के अकेले बंदे बचे जो अकेले ही खेलेंगे, आगे वाली जो मैच होगी वो अकेले ही खेलेंगे। फ्रेम ड्रॉप हो रहा है, यू आस्क नो मॉड्स कहाँ गए, 16 नंबर टीम दिखो, हाँ तू रुक जा। यहाँ पे इग्नाइट की टीम का स्क्वाड फाइट चलता हुआ, इग्नाइट की टीम के पास चलेंगे। टीम XR4 फ्रीक ने यहाँ पे केओस के रोनिन को नॉक कराया, एजेंट का भी भाई कतई फाइट चल रही है, अर्ली स्टेजेस में काफी फाइट देखने को मिल रही है अपने को, जो ड्रॉप वाली फाइट होती है वही चलते हुए। यहाँ पे इग्नाइट के स्क्वाड ने XLR7 के दो बंदे को नॉक एंड सीधा फिनिश कर दिया है। मांबा भाई काफी लो ऑन एचपी है, लेकिन रोलेक्स उनके आगे जा रहे हैं जहाँ पे संजय भाई ऑलरेडी है। अगर संजय भाई ऊपर से काफी ज्यादा दिक्कत दे सकते हैं रोलेक्स भाई को, रोलेक्स भाई को सीधा नॉक एंड फिनिश अपने को देखने को मिल सकता है, लेकिन क्या संजय भाई ये फाइट कैसे निकालेंगे देखना चाहेंगे। संजय भाई फॉल बैक कर रहे हैं पीछे उतर के, अपनी टीम के साथ रिग्रुप करना चाहेंगे वो। संजय भाई की तरफ चलते, संजय भाई कहाँ पे भाई, ओवरऑल दिखाओ। ओके ग्राउंड के तरफ से संजय भाई की तरफ चलेंगे, संजय भाई कहाँ पे, संजय भाई यहाँ पे विन 94 है उनके पास, लेवल वन का हेलमेट रहेगा, वेस्ट नहीं उनके पास, ये फॉल बैक करके टीम के साथ रिग्रुप करना चाहेंगे। उनकी बाकी की सब टीम बाकी के बंदे टीम के आ चुके हैं, तो ये वाली फाइट इग्नाइट की टीम कैसे निकलती है देखना चाहेंगे। 2v4 का सिचुएशन है, XR4 के बंदों के यहाँ पर फाइट चल रहा है, XR4 के बंदों के पास चलेंगे, लेकिन ये भी फाइट देखना मतलब देखना चाहेंगे अपन। केओस के रोनिन ने यहाँ पे फ्रीक भाई को नॉक करा है, डेथ AR से भी खत्म हो जाएंगे। काफी टीम्स अर्ली गेम अर्ली स्टेजेस में फाइट लेके खत्म हो रही है, ये दिक्कत वाली बात हो सकती है। नो मर्सी भाई ने यहाँ पे रोनिन भाई को नॉक करा है, फिनिश भी कर देंगे आई थिंक उनका, एक तीन टीम्स खत्म भी हो चुकी है इग्नाइट की टीम का यहाँ पे फाइट देख रहे हैं, लेकिन ये फाइट आई थिंक ज्यादा देर चलेगा। मांबा भाई यहाँ पे एक फ्लैंक एंगल निकाल रहे हैं, मांबा भाई अगर फ्लैंक एंगल निकालते हैं तो बेमैक्स को वो काफी ज्यादा दिक्कत दे सकते हैं। मांबा भाई की तरफ चलते हैं, मांबा भाई यहाँ पे फ्लैंक एंगल तो निकल चुके हैं, उनके POV से देखेंगे, उनके सामने बेमैक्स है कर देंगे। इसी के मैं बात कर रहा था, जब आप अकेले आगे बंदे रुकते हो तो ये टनल विजन क्रिएट हो जाता है, जिसका खामियाजा XLR7 का स्क्वाड भुगता हुआ। बेमैक्स यहाँ पे नॉक पड़े, अकेले बंदे बचे, रोलेक्स का भी पोजीशन यहाँ पे रिवील होगा ही होगा। डाकू भाई आगे आ रहे, लेकिन फिर से सब अकेले अकेले बंदे अगर ये करते रश करते तो वो दिक्कत वाली बात हो सकती है। एक बंदा आ गएगा, अब रोलेक्स भाई ने अपनी पोजीशन रिवील कर चुके हैं, वो दो बंदे ऊपर आते हैं। अगर पूरी टीम अगर ऊपर आती है तो यहाँ पे टीम नंबर 12 यहाँ पे खत्म होती हुई दिखने को मिल सकती है अपने को। उनके नीचे पूरी स्क्वाड है, 1v4 का सिचुएशन है, लेकिन अगर रोलेक्स भाई यहाँ पे 1v4 निकाल लेते तो ये काफी बड़ा ब्लंडर हो सकता है इग्नाइट की टीम के लिए। वन मोर सपोर्ट टूटी जिसने महादेव दिख भाई, अरे महादेव नेट्स यूटिलिटी नेट्स खींचे जा रहे हैं, यूटिलिटी का इस्तेमाल करा जा रहा है, अगर नेट अंदर ही गया लेकिन यहाँ पे रोलेक्स भाई को काफी डैमेज हो रहा है, और यहाँ पे बैशू उनका किल कंफर्म करेंगे, और टीम नंबर 12 यहाँ से अलविदा लेते हुए ये मैच को छोड़ के जाएगी। लेकिन ड्रॉप में देखते हैं, प्राइवेट ड्रॉप मंगाए जिसमें 8x स्कोप और मिलिट्री लेवल 3 छोड़ा है, बाकी इसमें क्या था आई डोंट नो। यहाँ पे विंचेस्टर स्पोर्ट्स का फाइट चलता हुआ DC के बंदों के साथ, विंचेस्टर स्पोर्ट्स के स्टेप भी काफी आगे आ चुके हैं अपनी टीम के तरफ से, लेकिन उनके बाकी के बंदे काफी दूर है, ये रिग्रुप करना चाहेंगे क्योंकि टीम नंबर 19 पहले से ही 1v3 के स्प्लिट में, तो वो स्टेबी भाई को काफी ज्यादा दिक्कत दे सकती है। आई थिंक विंचेस्टर स्पोर्ट्स का स्क्वाड ओके, फोर मैन स्क्वाड है, वेनम भाई काफी दूर है उनसे, वेनम जाओ उनके साथ। अरे ये क्या ग्लिच है, मेरे को ऑल पे कैसे आवाज आ रहा है इनका। ब्रो डीसी को दिखाओ, डीसी का फाइट चल रहा है ब्रो, ये देखो डीसी का फाइट चल रहा है, मेरे को किसका आवाज आ रहा है। स्टेबी भाई की जैसे मैं बात कर रहा था, उनको टीम के साथ जाना मुश्किल हो सकता है, और वही चीज होते हुए स्टेबी भाई नॉक हो जाएंगे। बी रिवोल्ट यहाँ पे नॉक हो चुके, उन्हें नॉक करा है, सॉरी उन्हें नॉक करा है, लेकिन पीछे से जैसे कि मैं देख रहा हूँ कि टीम नंबर 17 भी यहाँ पे थर्ड पार्टी करने आ चुकी है, लेकिन शायद उनके दो ही बंदे तो थर्ड पार्टी करना उनके लिए भी मुश्किल हो सकता है, लेकिन वो डीसी के बंदों पे अच्छा खासा थर्ड पार्टी अपने को देखने को मिल रहा है, जिसका फायदा विंचेस्टर स्पोर्ट्स की टीम उठा रही है। स्टेबी भाई को रिवाइव दिया जा रहा है, स्मोक वॉल बना के स्मोक पाथ बना के वो पीछे भी फॉल बैक करना चाहेंगे, और करनी चाहिए, वो उनके लिए भी अच्छा होगा। ब्रो डीसी को देखो ओपी स्प्रे, यस
बी रिवोल्ट ने यहाँ पे नो मर्सी को खत्म करता हुआ, यहाँ पे काफी ज्यादा टीम्स अर्ली स्टेजेस में फाइट लेते हुए दिख रही है अपने को। दिनों ओपी अपने टीम की तरफ से पीछे रुके, वो 1v3 के स्प्लिट में जैसे कि डीसी की टीम, और ये 1v3 का स्प्लिट हर बार अपने को कुछ मतलब अच्छा एक देखने को मिलता है, जैसे कि सभी टीम्स 1v3 जो कॉम्पिटिटिव खेलती है सभी टीम्स 1v3 प्रेफर करती है। वेनम भाई यहाँ पे भी 1v3 के स्प्लिट में, लेकिन वेनम भाई अपने टीम के साथ जाना चाहेंगे। ये वाली फाइट जोन के अंदर है तो काफी ज्यादा देर लगेगा इनको, लेकिन टीम नंबर 23 यहाँ पे जोन का डैमेज लेते हुए जोन में एंटर करेंगी। 18 नंबर टीम के जो अकेले बंदे बचे थे वो भी जोन में एंटर करना चाहेंगे, लेकिन यहाँ पे फाइट चलेगा। टीम नंबर 7 का रोटेशन जा रहा है टीम नंबर 4 के सामने से, GLX मेज का यहाँ पे GLX मेज ने यहाँ पे एक बंदे को नॉक करा है। GLX के बंदे का भी फाइट चलता हुआ, लेकिन वो बंदे कहाँ पे है ये दिखाते नहीं है, आई डोंट नो कहाँ पे चल रहा है इनका फाइट। टीम नंबर 4 इनके काफी ज्यादा नजदीक है, उनके सामने ही एक फ्लेयर ड्रॉप है, तो आई थिंक टीम नंबर 4 स्पॉटेड होगी। ओके यहाँ पे इनको ऊपर से व्हीकल का साउंड आ गया होगा, टीम नंबर 4 ने आई थिंक स्पॉट कर रखा है टीम नंबर 7 को, ये स्पॉट कर रखा है, लेकिन यहाँ पे ट्रिक्स वाईटी का पोजीशन उनको पता नहीं है, तो ट्रिक्स वाईटी टीम नंबर 7 को काफी ज्यादा दिक्कत दे सकते हैं। बाकी के बंदे इनके कहाँ पे देखना चाहेंगे, टीम नंबर 4 के तीन ही बंदे थ्री मैन स्क्वाड खेल रहे, जो कि ज्यादा मैं जैसे देख रहा हूँ ट्रिक्स वाईटी यहाँ पे काफी ज्यादा स्प्लिट पे, काफी ज्यादा स्प्लिट पे। वो चेजी भाई ने यहाँ पे साइनेट स्लोक को नॉक करा है। विंचेस्टर ईस्पोर्ट यहाँ पे फाइट लेते हुए विंचेस्टर ईस्पोर्ट के पास चलेंगे, विंचेस्टर ईस्पोर्ट्स ओके। लेकिन यहाँ पे वेनम ओपी ने यहाँ पे 31 सिनिस्टर को नॉक कर रहा है, 31 डेडलॉक भी नॉक हो जाएंगे, 31 ज्यूस बीटीसी ट्रेड में पीके को नॉक एंड सीधा फिनिश कर देंगे यूएमपी से। लेकिन ये भी फाइट देखने लायक हो सकती है, ये भी फाइट देखेंगे। यहाँ पे श्लोक भाई को रिहा दिया जा रहा है, तो ये फाइट नॉक एंड फिनिश वाली नहीं होगी, यहाँ पे काफी ज्यादा टाइम लगने वाला है ये फाइट। वेनम ओपी यहाँ पे 31 सिनिस्टर का किल कंफर्म करते हुए, आई थिंक 31 की टीम डेथ लोग आखिरी बंदे बचे थे वो भी कंफर्म हो जाएंगे, लेकिन मेज यहाँ पे 31 जीओ बीटीसी का किल कंफर्म करके यहाँ पे खत्म करते हुए उनको, और 31 का स्क्वाड यहाँ पे खत्म हो जाएगा। पबजी ग्लिच माइक वॉल पे बंदों को, इसलिए तुमको अरे नहीं ये बंदे वॉल पे नहीं रखते कभी विंचेस्टर स्पोर्ट। लेकिन टीम नंबर 23 जोन के बाहर से आ रहे, तो देखना चाहेंगे वो जोन में एंट्री कैसे लगते हैं उनके लिए। अभी गेट कीप करने के लिए उनके पास अभी के लिए तो कोई नहीं है, और यहाँ पे सरकारी ड्रॉप आता हुआ देखेंगे सरकारी ड्रॉप में क्या। सरकारी ड्रॉप में M249 छठवा ड्रॉप इस मैप का, जिसमें M249 लेवल थी गियर्स और एक फर्स्ट एड आती हुई। यहाँ पे बी रिवोल्ट ने यहाँ पे एक बंदे को नॉक करा है। बी ई का स्क्वाड कहाँ पे देखना चाहेंगे, बी ई का स्क्वाड भी अच्छा खासा खेल रहा है, अपना अच्छा खासा प्रदर्शन अपनी टीम के इस मैच में दिखा रहा है। रिवोल्ट ने यहाँ पे प्रणय का किल कन्फर्म करा है, नॉक एंड फिनिश भाई, किल कन्फर्म करना जरूरी होता है। इग्नाइट का स्क्वाड भी यहाँ पे जोन में एंटर कर रहा है, इग्नाइट के चारों बंदे जिंदा है, तो ये मैन एडवांटेज में रहेगी। लेकिन पिकाडो में जैसे कि देख रहे हो पिकाडो में ये बोल्ट भाई काफी ज्यादा डैमेज लेते हुए टू मैन स्क्वाड खेल रही है, शाइन और रिवोल्ट दो बंदे बचे, लेकिन टीम नंबर 14 के अकेले बंदे बचे। लेकिन यहाँ पे AWM का चटकारा लगता हुआ, ट्रिक्स वाईटी हो जाएंगे नॉक, जो कि थ्री मैन स्क्वाड खेल रहे थे उसमें से एक बंदा नॉक हो जाएंगे उनको, जैसे कि पहले देख रहे थे वो काफी ज्यादा स्प्लिट हो चुके थे, जिसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा है, और इसी की मैं बात में कर रहा था। ट्रिक्स वाइटी को देखेंगे इनको रिवाइव दे सकते हैं क्या नहीं, उनके टीममेट्स तो आगे आ चुके हैं। ओके इनको रिवाइव मिल जा रहा है, अच्छा होता कि टीममेट्स को पास में थे इनके तो रिवाइव मिल गया, लेकिन ये AWM भाई क्या ही चला रहे। आपकी टीम में अगर मीरामार आप मैप खेल रहे हो ना, तो यहाँ पे चाहिए ही चाहिए आपको स्नाइपर, चाहिए चाहिए आपकी टीम में, क्योंकि मीरामार जैसे अपने को पता है। अरे इनको टाइम आउट क्यों दिया भाई नाइटबॉट नशे कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं गाइज। तो जैसे कि मैं बोल रहा था कि मीरामार एक DMR और स्नाइपर का अपने को हमेशा मैच देखने को मिलता है, DMR और स्नाइपर यहाँ पे चाहिए चाहिए। लेकिन यहाँ पे EMB लियो ओपी नॉक करेंगे साइनेट्स लोग को, ये काफी ज्यादा इंटेंस मैच चल रहा है, ये फाइट देखने लायक हो सकती है। ये फाइट कहाँ पे चल रही है, ओके यहाँ पे फाइट चल रही है विंचेस्टर स्पोर्ट्स, वहां से निकल चुके हैं वो। लेकिन श्लोक भाई यहाँ पे नॉक पड़े, डार्क और करण अपनी टीम से दो बंदे बचे, क्या यहाँ पे रश देखने को मिल सकता है वो भी देखना चाहेंगे, या फिर टीम नंबर 19 जोन का सेंट्रल पार्ट थोड़ा होल्ड करना चाहेगी वो भी देखने वाला एक बात हो सकती है। लेकिन टीम नंबर 5 भी जैसे कि अपने को रेंडर हो रही है, उनके काफी ज्यादा पास में वो टीम। श्लोक भाई
आई थिंक ब्लीड आउट हो जाएंगे, उनका ये सेकंड या फिर थर्ड नॉक होगा, उनकी टीम काफी पीछे, उनके उनके जो दो बंदे हैं वो काफी ज्यादा दूर है उनसे, तो देखेंगे अभी ये फाइट कैसे निकलते साइनाइड के बंदे। ये भी फाइट जोन के अंदर ही चल रही है, लेकिन श्लोक भाई यहाँ पे खत्म होते हुए, लेकिन जो व्रेथ नाइटमेयर अकेले बंदे बचे थे वो भी खत्म हो चुके हैं, और टीम नंबर 18 यहाँ पे अलविदा लेते हुए ये मैच की तरफ से, लेकिन ब्लीड आउट हो जाएंगे श्लोक भाई, और श्लोक भाई का किल जाता हुआ टीम नंबर 19 के पास। बाकी कहाँ पे फाइट चल सकती है वो भी देखते हैं। शॉट्स कनेक्ट करे जा रहे टीम नंबर 19 की तरफ से, साइनाइड करण को काफी डैमेज पड़ा है, 50% एचपी पे वो ड्रॉप डाउन हो चुके हैं। टीम नंबर 14 के पास से यहां से बंदे जा रहे थे, टीम नंबर 21 के जोन में एंटर करना चाह रहे थे। डू लाइक शेयर जगजीत को भाई, मॉड को भी टाइम आउट। अरे क्या है भाई, 300 सेकंड टाइम आउट मिला है। अरे वो स्नाइपी उसको टाइम आउट क्यों दे रहे हो आप? अरे टाइम आउट मत दो यार, टाइम आउट मत दो। शो टीम डीसी, टीम डीसी, ये लो टीम नंबर 19 काफी अच्छा प्रदर्शन कर रही है, काफी अच्छा खेल रही है, टीम नंबर 17 उनके सामने। अरे टाइम आउट मत दो, टाइम आउट क्यों दे रहे हो मेरे को, ये चीज बताओ, ये पागल हो गया क्या स्नाइपी? वो कुछ बोले नहीं है, कुछ नहीं है यार, टाइम आउट दिया जा रहा है, टॉक्सिक मत बनो यार। हेलो बिगी माफिया गेमिंग, वेलकम टू द स्ट्रीम ब्रो, आप स्वागत है आपका आपके भाई के चैनल पर। खेला गई नशे नाइट बोर्ड के, अरे पता नहीं यार क्या ही बताऊं। टीम नंबर 19 काफी ज्यादा दिक्कत देते हुए दिख रही है अपने को, टीम नंबर 17 को जो कि डीसी की टीम है। ये देखो ब्रो आपकी टीम यहाँ पे फाइट ले रही है 17 नंबर टीम के साथ, लेकिन ये फाइट बहुत ज्यादा देर तक टिकने वाली है क्योंकि ये जोन के अंदर है, तो ये जब तक इन पर से जोन हटता नहीं है ये फाइट चलती ही रहेगी। शायद से दो बंदे फ्लैंक कर रहे, यस एक अच्छा खासा फ्लैंक ये लियो ओपी और दिनो ओपी ने करा, यहाँ पे 2v2 के स्प्लिट में जाते हुए दिख रही है डीसी की टीम। डार्क की टीम को घेरने की कोशिश चल रही है, या अगर रैप करके, ये रैप वाली जो टेक्निक होती है ये भी कतई ओपी मैं मानता हूँ भाई। टीम नंबर 19, हाँ वही दिख रहा हो ब्रो। वीरेश सिंह भाई वेलकम टू द स्ट्रीम, स्वागत है आपका, और ये देखो आपकी टीम आपके सामने, डीसी की फाइट चल रही है, लेकिन ये फाइट बहुत ज्यादा देर तक टिकने वाली है। वॉरलॉर्ड नॉक करेंगे यहाँ पे विंचेस्टर स्पोर्ट के जेजी को, जेजी की विंचेस्टर स्पोर्ट की तरफ चलते हैं, जेजी भाई नॉक हो जाएंगे, वेनम भाई भी नॉक हो जाएंगे, दो बंदे नॉक हो चुके हैं। ब्रिक बीटीसी और स्टेबी अपने टीम की तरफ से अकेले दो बंदे बचे। टीम एजी एक हाई ग्राउंड पकड़ते हुए वेनम के तरफ एक नेड गए, ये नेड अगर कनेक्ट होता है तो वेनम भाई का खत्म हो जाएगी वेनम भाई, लेकिन ब्रिक बीटीसी यार जेजी भाई का किल कंफर्म करेंगे, ब्रिक बीटीसी ऐसे निकलना चाहेंगे सक्सेसफुली वो निकल जाएंगे, लेकिन सुपीरियर ने यहाँ पे एडब्ल्यूएम का छटकारा लगा चुके, वो आईनेक्स जीरो पर, आईनेक्स की टीम भी काफी हाई रिच पकड़ के रखी थी वो, लेकिन वो भी देखना चाहेंगे। ओके ये रही आईनेक्स की टीम, आईजी को दिखाओ, नाइट बॉट पगला सबर वीरेज भैया दिखाए जाएंगे सब, वेल दिस गेमिंग, आईजी को दिखाओ, स्लॉट नंबर बताओ ब्रो। वेनम का किल भी कंफर्म करते हुए, वेनम का किल भी कंफर्म कर लेंगे, जीरो आईक्यू ने, जीरो आईक्यू भाई यहाँ पे नॉक हो चुके थे, अभी उनका हेलमेट भी खत्म हो चुका है। टर्टल गेमिंग ने यहाँ पे और डिलकर एफटीडब्ल्यू की तरफ नेट कनेक्ट कराए, काफी ओपी नेट उनके तरफ से अपने को देखने को मिला है। अभी के लिए तो टीम 19 का यहाँ पे फाइट चल रहा है, लॉन्ग रेंज शॉर्ट रेंज फाइट तो इधर ही चलेगा। ओआरडी ईगल ओपी यहाँ पे नॉक हो जाएंगे, ओआरडी का भी फाइट चलता हुआ, लेकिन ये फाइट भी अपने को देखने, ये भी फाइट देखेंगे, यही फाइट देखेंगे। डार्क टर्टल गेमिंग ने यहाँ पे गेरव ओपी को भी खत्म कर चुके हैं, तो ओआरडी की टीम आई थिंक यहाँ पे अलविदा लेते हुए अपने को छोड़ के जाएंगी। और टीम नंबर 17 को काफी ज्यादा वो एक पोजीशन बहुत ज्यादा देर से मतलब एक ही जगह पे थे, तो उनको रैप करना इजी हो चुका है अभी, और वही टीम 19 करते हुए डीसी की टीम यहाँ पे उनको रैप करा जा रहा है, चार मतलब निकलने का चांस ही नहीं है अभी। 17 टीम नंबर 17 यहाँ पे फंस चुकी है, पूरी तरह फंस चुकी है वो,
वो कौन से भी साइड से निकलेंगे तो टीम डीसी उनके लिए दिक्कत दे सकती है। लेकिन दिनोपी को डैमेज पड़ा है, लेकिन उन्होंने भी डैमेज दिया करण भाई को, 80% एचपी दोनों की है। लेकिन ये यही दिक्कत होगी, अगर लियो ओपी या फिर दिनो ओपी अगर नॉक हो जाते हैं तो उनके लिए उनको रिवाइव देना काफी ज्यादा मुश्किल है। जगजीत ओपी इन चैट, अरे मुझे लगा 20 सेकंड का देगा। अरे मत देख, मत दिया कर, तू दे रहा क्यों है मेरे को ये चीज बता, मत दिया कर, मत दिया कर। और गाइस अगर आपको ऐसी ही रोज आपको स्क्रीम्स खेलनी है तो डिस्क्रिप्शन में नर्ड स्पोर्ट्स का लिंक है, जहां से आप वहां पे ज्वाइन कर लो। सब मॉडरेटर्स मैनेजमेंट टीम आपको हेल्प करेगी आपको स्क्रीम्स अरेंज करवा के देने में, वो खुद भी अरेंज करते तो वो खुद ही आपको देंगे भाई, आपके अचीवमेंट दिखाओ वो आपको दे देंगे। लेकिन डार्क भाई को काफी ज्यादा डैमेज पड़ा है, 30% एचपी ड्रॉप डाउन हो चुके थे, इसके दो शॉट्स उनको कनेक्ट हो चुके और वो काफी ज्यादा दिक्कत में फंसते हुए टीम नंबर 17 आई डोंट नो एचपी की टीम या फिर साइनेट की, आई थिंक डार्क भाई के पास यहाँ पे हीलिंग्स भी नहीं बची है। यस उनके पास हीलिंग्स भी नहीं है लेकिन 19th ड्रिंक है उनके पास, तो भाई दारू पी पी के वो अपनी हेल्थ बढ़ा सकते हैं। लेकिन स्टेवी भाई यहाँ पे कंफर्म करेंगे, सुपीरियर का किल नॉक एंड फिनिश दिखता हुआ सीधा, लेकिन विंचेस्टर स्पोर्ट्स की टीम यहाँ पे ही आ चुकी है, ये कहाँ पे फाइट ले रहे पता नहीं। हेल बॉय ने यहाँ पे रिसीड ओके सीड वाइट रिसीड वाइटी को नॉक करा है। यशपाल सिंह हाय हाय ब्रो, वेलकम टू द स्ट्रीम, स्वागत है आपका इस गरीब के चैनल पर। तीन टीम्स बन चुकी है यहाँ पे टीम डी से ऑफिशियल, आई जी मीन्स इग्नाइट स्लॉट 9, पता है ब्रो पता है स्लॉट 9 अभी के लिए तो सेफ है, जोन में एंट्री कर रहे, रोटेशन दे रहे, काफी ज्यादा दो जोन से दूर है वो। इग्नाइट की टीम काफी ज्यादा महाराष्ट्र से हो, यस ब्रो महाराष्ट्र से हो। इग्नाइट की टीम जोन में एंटर कर रही है लेकिन उनको जोन में जाने के लिए काफी ज्यादा दिक्कत होने वाली है, क्योंकि तीन टीम उनका स्वागत करने के लिए रहेगी, उनके सामने ही रहेगी। टीम नंबर 7, टीम नंबर 11 और टीम नंबर 13 भी अपने को दिख रही है वहां पे, तो इग्नाइट की टीम को यहाँ पे जोन के अंदर जाने के लिए काफी ज्यादा दिक्कत होने वाली है। आईनिक्स का स्क्वाड वहां से निकल के यहाँ तक आ चुके हैं, सीआई की टीम भी यहाँ पे आ चुकी है, तो ये एक चार मैन सीआई की टीम चल रहा है। और फिनिश भी हो जाएंगे सीआई के तीनों बंदे, क्या कर रहे थे मेरे को पता नहीं यार, लेकिन एक ही कवर में थे तो एक ही स्प्रे में डेमन भाई ने सीआई के टीम को कर चुके हैं खत्म। लेकिन उनका आ चुका है साउंड क्लूज, मिल जाते भाई साउंड क्लूज मिल जाते, तो उसी का खामियाजा भुगतते हुए टीम नंबर 13 अभी 7 नंबर टीम को पता चल चुका है पीछे भी टीम है, तो वो देखेंगे अभी उनकी नजर सब तरफ रहेगी। ब्रो मैं भी पुणे में था 10 साल भाई 10 साल, अभी किधर से हो, अभी कहां से हो आप? आईनिक्स की टीम दोनों तरफ फाइट ले रही है, टीम नंबर 13 से भी फाइट ले रही है और टीम नंबर 11 से भी फाइट ले रही है। थ्री वी टू का सिचुएशन है, 3v2v4 का सिचुएशन है आपके सामने, लेकिन अभी ये तीनों टीम जोन में ये काफी ज्यादा। और यहाँ पे जोन कटता हुआ एल पोजो पर, जहां पे टीम नंबर 19 बस जोन में, बाकी सभी टीम्स को जोन में आना है। और अगर आप ये तरफ से जोन में एंटर करते हो तो ये टीम नंबर 19 सभी टीम को दिक्कत देगी, टीम नंबर 16 जोन में जाना ही पसंद करेगी और वो जोन के ज्यादा पास में भी है। तो अगर अर्ली रोटेशन इज द की जैसे होता है और सभी टीम्स या फिर टीम आईनिक्स का टीम भी यहाँ पे फाइट डिसएंगेज करके जोन में निकल रहा है, टीम नंबर 11 भी यहाँ पे जोन से जोन फाइट डिसएंगेज करके जोन में निकल रही है। वॉरलॉर्ड यहाँ पे देखेंगे कहाँ से कहाँ पे नॉक हुए थे, ये दिखाएंगे ही नहीं मेरे को पता है, मेरे को ही ढूंढना पड़ेगा क्योंकि पबजी के एक अलग नशे चलते हैं। ओके जोन के बाहर फाइट चल रहा है इनका और खत्म भी हो जाएंगे। ओके टर्टल गेमिंग जोन के बाहर फाइट ले रहे हैं, टर्टल गेमिंग के एक बंदे टर्टल भाई आई थिंक खत्म भी हो जाएंगे ये फाइट। ओके डीसी रेज यहाँ पे स्पॉटेड आई थिंक, डीसी रेज को स्पॉट करने की कोशिश चल रही है लेकिन ट्रिक्स वाइटी यहाँ पे नॉक हो जाएंगे। ईएमबी की टीम की तरफ से ईएमबी के बंदे भी सब आ चुके हैं स्ट्रीम डिले देख के यार। अरे आप जो भी बोल रहे हो थोड़ा सब्र करो, मैंने एक मिनट का डिले रखा है ताकि स्ट्रीम्स टाइप की दिक्कत ना आए, तो आप थोड़ा सब्र करो सब दिखाऊंगा सब, आपके चैट भी एक मिनट बाद ही आपको रिप्लाई मिलेगा उसका।
लेकिन यहाँ पे टीम नंबर 21 CXB के शाइन यहाँ पे अकेले बंदे अपनी टीम की तरफ से और वो ओपन से आ रहे, तो इनको कोई भी स्पॉट कर सकते हैं आराम से और फिनिश ऑफ फिनिश कर सकते हैं ये, या फिर ये भी दिक्कत देंगे अगर आराम से जाते पीछे से धीरे धीरे, तो एक सरप्राइज फैक्टर यहाँ पे हो सकते हैं। लेकिन IQES के बंदों ने यहाँ पे एक बंदे को नॉक करा है, वो भी फाइट देखने लायक हो सकती है। लेकिन सभी टीम सभी के लिए तो जोन में जाना पसंद करेगी। इग्नाइट की टीम भी जोन में आ चुकी है, टीम नंबर 19 काफी स्प्लिट है, तो एक दो कंपाउंड वो अपने लिए होल्ड कर चुकी है, तो ये अच्छी खासी बात हो सकती है। लेकिन विंचेस्टर स्पोर्ट्स के पास में पूरा हीट फाइट जाते हुए व्हीकल काफी डैमेज हो चुकी है, अगर एक स्प्रे और कनेक्ट होता है तो पुरोहित भाई टी का खेल यहाँ पे खत्म हो चुका है, टीम नंबर 19 का खेल यहाँ पे खत्म हो सकता है। लेकिन किलर भाई भी अपनी टीम की तरफ से बंदे बचे तो वो जा रहे जोन में, लेकिन काफी ज्यादा दूर है वो किलर भाई, काफी ज्यादा दूर है, तो अगर कोई भी बंदा नॉक होता है तो इंस्टेंट फिनिश अपने को देखने को मिल सकता है। इग्नाइट का स्क्वाड यहाँ पे जोन में एंटर कर चुका है और वो जोन के एजेस पे खेलना पसंद करेंगे। वेनम ओपी ने यहाँ पे आए इग्नाइट के स्क्वाड के साथ, उनका फाइट चलता हुआ इग्नाइट के स्क्वाड की तरफ चलेंगे। इग्नाइट के बंदे संजय भाई यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, मांबा को भी काफी डैमेज पड़ा है, संजय भाई की तरफ चलेंगे। लेकिन कवर दे पाएंगे या नहीं, लेकिन यहाँ पे IQES के बंदे वेनम ओपी का काफी ओपी स्प्रे जाता हुआ, दो बंदे कंफर्म कर जाएंगे वेनम ओपी, लेकिन उनका किल जाता हुआ वैशु के तरफ। इग्नाइट के बंदे वेनम ओपी अभी फंस चुके हैं जोन के बाहर, उनको जोन में आना काफी दिक्कत थी। बंदे का किल कंफर्म कर पाएंगे, लेकिन अभी काफी ज्यादा लेट हो चुके हैं, ये अपना किल जोन को दे बैठेंगे। वेनम भाई का काफी ओपी स्प्रे अपने को देखने को मिला और भाई खत्म। टॉप 8 टीम्स आपके सामने गाइस, 22 बंदे अलाइव है। अभी ये फाइट कैसे निकलते हैं और जोन सेंट्रलाइज कटेगा, जैसे कि पता था अगर आप यहाँ पे रुकते हो, मैं जैसे कि देख रहा हूँ TKM की स्क्वाड यहाँ पे अच्छे खासे कंपाउंड अपने लिए होल्ड करके रखी है, जहां से उनको बस पोजिशन होल्ड करके किल्स निकालने जो कि वो कर सकते, ये खूबी उनमें है, वो कर सकते हैं। संजय भाई को रिवाइव दे चुके हैं वो 241। अरे ये तो शुरुआत है, अभिजीत तो देख आगे आगे होता है क्या। ओके, विंचेस्टर स्पोर्ट्स भी यहाँ पे जोन में एंटर कर चुकी है, 3 स्क्वाड आपके सामने जो कि जोन में है ऑलरेडी। टीम नंबर 23 है, टीम नंबर 3 और टीम नंबर 22 है जो कि जोन में है। टीम नंबर 19 को जो कि DC का स्क्वाड है, उनको अभी भी जोन में आना है, तो वो भी जोन में आने का ट्राई करेंगी। लेकिन अभी के लिए तो भाई जोन में बस 3 ही टीम है, सभी टीम्स को जोन में आना है, थोड़ा जोन देखेंगे। टीम नंबर 19 पीछे की तरफ, टीम नंबर 7 की तरफ भी फाइट ले रही है। इग्नाइट के स्क्वाड को भी जोन के अंदर जाना है, तो ये भी फाइट देखते हैं अभी का। ओ ये ग्रीजी ने यहाँ पे फिर से INX के ग्रीजी भाई, क्या ही आज स्नाइपर चला रहे भाई, मजा आ गया। उन्होंने एक बंदे को नॉक करे, ग्रीजी भाई की तरफ चलेंगे। ग्रीजी भाई ने 2 किल्स उठा चुके, AWM चला रहे भाई, स्नाइपर का ओपी प्रदर्शन करते हुए ग्रीजी भाई। लेकिन अभी नॉक करके ये एक अच्छा डिसीजन कि नॉक करो आपको जोन में एंट्री मिल जाएगी, जोन में एंटर करो, जोन प्रायोरिटी फर्स्ट प्रायोरिटी होती है सभी टीम्स की, क्योंकि लास्ट वाले जो होते हैं वो काफी ज्यादा डैमेज देते हैं। लेकिन इनको भी, इन पर भी फाइट शॉट फायर होते हैं। ग्रीजी भाई 30% HP पे ड्रॉप डाउन हो जाएंगे, लेकिन अभी ये सीधा गए हैं, तो ये कंपाउंड अगर इनके लिए खाली हो सकता है तो, लेकिन हाँ तो खाली है, तो ये जोन में एंटर कर जाएंगे। टीम नंबर 19 इनके काफी क्लोज दिख रही है अपने को, टीम नंबर 19 की तरफ चलेंगे। टीम नंबर 19 कहाँ पे, ओके थोड़ा बाहर निकलेंगे। टीम नंबर 19 ओके, टीम नंबर 19 भी यहाँ पे जोन में आ चुकी है, लेकिन ये रोड क्रॉस करना पड़ेगा जहां पे टीम नंबर 7 उनको काफी ज्यादा दिक्कत देने वाली है। दिनो ओपी का अलग एंगल अपने लिए होल्ड करके रखे, दिनो ओपी काफी ज्यादा दिक्कत दे सकते हैं टीम नंबर 7 को। इग्नाइट का स्क्वाड यहाँ पे जोन के बाहर या फिर अंदर ही देखना चाहेंगे। ओके, जोन में एंटर कर चुके वो, लेकिन उनकी व्हीकल स्पॉटेड है, व्हीकल फोड़ के उनका मोबिलिटी छीनने का काम चल टीके ओके ये टीके इनके बंदे कर रहे हैं। डाकू भाई नॉक हो जाएंगे, उनको रिवाइव करना चाहेंगे, लेकिन स्प्रे आता हुआ फायर दिया जा रहा है, लेकिन अगर कवर फायर देते हुए डाकू भाई बच जाएंगे, उनको संजय भाई के लग गए। अरे नहीं, अब भी बहुत सिंगल थे। प्ले जोन यहाँ पे शाइन भाई को लेके जाएगा। टॉप 7 टीम्स आपके सामने, अभी के लिए तो इग्नाइट का स्क्वाड ही जोन से काफी ज्यादा दूर है और उनको ब्लिंक ओपी यहाँ पे मांबा भाई को लेके जाएंगे। सिंगल टैप क्रोजा का देखने को मिला है अपने को, मामा भाई नॉक हो जाएंगे। अभी स्मोक करके मैं होता तो मैं इनको सजेस्ट करूंगा कि इनको जोन में जाना, इनको प्रेफर
करो, प्रायोरिटी जोन को दे दो, क्योंकि ये जोन के काफी ज्यादा बाहर है और ये अभी जहां पे भी जाएंगे इनको स्क्वाड मिलने वाली है। लेकिन किलर भाई यहां पे टीपीपी का प्रदर्शन करेंगे, उनके नीचे ही बंदे टिम्बर 16 जो कि विंचेस्टर स्पोर्ट्स का स्क्वाड है उनके नीचे ही है। एक नेड कुक करने की कोशिश करी थी लेकिन फिर से अंदर रख दिया उन्होंने, तो ये स्मोक करके आगे जा रहे हैं। यहाँ पे ब्रिक बीटीसी टीपीपी देख रहे हैं उनको, उनके नीचे ही बंदे, तो ये कैसे एंटर करेंगे देखना चाहेंगे। किलर भाई नेड कुक करके थोड़ा सा बंदों को मतलब पैनिक करने का ट्राई कर रहे थे, वो भी संजय भाई ने भी, स्टेवी भाई ने भी एक नेड कुक करा था लेकिन स्टेवी भाई के हाथ में नेड देखकर किलर भाई ने एक मॉली उनके तरफ भेजा था लेकिन आई थिंक कनेक्ट नहीं हुआ, किसी को भी कनेक्ट नहीं हुआ। एक नेड जाएगा लेकिन संजय भाई यहाँ पे दिक्कतों में फंस जाएंगे। संजय भाई लेकिन मांबा भाई यहाँ पे लेट कर देंगे और इग्नाइट का स्क्वाड यहाँ पे खत्म हो जाएगा। जोन में स्ट्रगल करते हुए इनको जोन में पहले ही निकलना चाहिए था, ऐसे मैं सजेस्ट करूंगा। लेकिन अभी शाउट आउट दे दो हमारे दिग्विजय भाई के लिए। यस ब्रो, हमको ही शाउट आउट दे दो यार, सब दे दो, लाल बटन दबा दो, न्यू गोल 250 सब्स। यस गाइस, जिसने इसने अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा है, दो यार जितने भी बंदे देख रहे हो नए नए, स्टेवी भाई ने यहाँ पे किलर भाई को नेट से फोड़ चुके, वो काफी ओपी नेट जाता हुआ किलर भाई की तरफ। पुरोहित वाइटी अपने टीम की तरफ से बचे, उनको भी एक मिनट में अभी जोन में जाना है। उनके सामने ब्रिक बीटीसी थे, ये सरप्राइज फैक्टर होता हुआ नीचे से स्पोर्ट्स की टीम के लिए, लेकिन नीचे से आएंगे स्टेवी भाई और खत्म भी कर देंगे। यहाँ पे टॉप 5 टीम्स आपके सामने और 14 बंदे बचे, तो देखते हैं ये चिकन डिनर कौन सी टीम निकलती है। टॉप 5 टीम्स आपके सामने गाइस, ये सभी ओपी टीम्स हैं। स्टेवी भाई विंचेस्टर स्पोर्ट्स के अकेले बंदे बचे, ग्रीजी भाई यहाँ पे रुकने का नाम ले रहे हैं, टर्टल ओपी को कर देंगे नॉक और सीधा फिनिश देखने को मिला है। लियो ओपी काफी ज्यादा डैमेज लेते हुए 10% ड्रॉप डाउन हो चुके हैं वो, ये सभी टीम्स को जोन में आना है। तो ये वाली फाइट सभी टीम्स के लिए दिक्कत वाली हो सकती है क्योंकि ये जोन कहाँ पे बनता है ये भी देखना चाहेंगे। शाउट आउट विजय, थैंक यू वीरो, अरे दिग और विजय में ये नहीं है, स्पेस नहीं है, वो दिग्विजय मेरा पूरा नाम है। डैमेज पड़ता हुआ बीटी के केविन काफी ज्यादा डैमेज देते हुए लियो ओपी को, तुमको पिन करके रखे, दिनो ओपी यहाँ पे डिस्ट्रॉयर को नॉक कर देंगे। भाई काफी ज्यादा ओपी यहाँ पे डीसी की टीम काफी ज्यादा ओपी खेल रही है, ओपी स्प्रे ऑन स्पॉट स्प्रे देखने को मिल रहा है डीसी की टीम की तरफ से। स्टेवी भाई एक सरप्राइज फैक्टर हो सकते हैं बीटी की टीम के लिए, लेकिन यहाँ पे स्टेवी भाई खत्म हो जाएंगे, रोमी भाई उनको खत्म कर देंगे। केविन यहाँ पे नॉक पड़े, फैंटम यहाँ पे बीटी केविन का नॉक किल कंफर्म करना चाहेंगे या फिर ओके नॉक करें किल कंफर्म करना चाहेंगे। लेकिन लियो ओपी को किल जाता हुआ डिस्ट्रॉयर का, अभी सभी टीम्स को लियो ओपी काफी ज्यादा ओपन में से जा रहे हैं, उनके सामने किल कंफर्म करना चाहेंगे लेकिन पीछे से यहाँ पे आईएनएक्स का स्क्वाड आएगा और डीसी की टीम यहाँ पे खत्म होती हुई। टॉप 3 टीम्स आपके सामने जहाँ पे आईएनएक्स का स्क्वाड है, टीम बीटी है और टीकेएन का स्क्वाड आपके सामने। ग्रीजी भाई यहाँ पे केविन को फिर से कर देंगे नॉक, जिसका फायदा टीकेएम का बंदे उठा सकते हैं। ओके, केविन का किल कंफर्म कर चुके, लेकिन यहाँ पे क्यूपिड ओपी एडब्ल्यूएम का चटकारा लगाते हुए ग्रीजी भाई हो जाएंगे नॉक। टीकेएम का स्क्वाड यहाँ पे फोर मैन स्ट्रॉन्ग कर देता है, रोमी भाई को भी कर देंगे फिनिश। टॉप 2 टीम्स आपके सामने 1v4 का फैंटम ओपी अपने सिंह की तरफ से अकेले बंदे बचे, क्या 1v4 निकाल पाएंगे, लेकिन वो खुद स्पॉटेड है, मॉली कनेक्ट होगा। अगर ये मॉली बहुत ही ज्यादा कनेक्ट हुआ है, अगर अभी वो रश कर देते तो टीकेएम का स्क्वाड यहाँ पे चिकन डिनर निकलते हुए दिख सकता है अपने को। आईएनएक्स के स्क्वाड ऑलरेडी 9 किल्स के साथ रहेगी, लेकिन ग्रोथ और टीकेएम का स्क्वाड यहाँ पे विनर चिकन डिनर ले जाता हुआ, बहुत ही कोऑर्डिनेटेड पुश और फोर मैन स्ट्रॉन्ग होने का यही इस्तेमाल, यही मतलब क्या होता है, एडवांटेज रहता है आपके पास। और जैसे कि 2, 4, 6, 7 किल्स टीकेएम के बंदे #1 पे रहेंगे, जिन्होंने विनर चिकन डिनर निकाले। टीकेएम के बंदे काफी ज्यादा ओपी प्रदर्शन करते हुए, आईएनएक्स का स्क्वाड यहाँ पे 8-9 किल्स के साथ #2 पे रहेगा, टीम बीटी का स्क्वाड यहाँ पे 1 किल के साथ #3 पे रहेगा, डीसी की टीम यहाँ पे 3-4-5 किल के साथ #4 पे रहेगी, विंचेस्टर स्पोर्ट्स यहाँ पे 3 किल्स के साथ #5 पे रहेगी,
सिक्स नंबर टीम यहाँ पे टू तीन चार पाँच पाँच किल के साथ रहेगी। आईजी की टीम यहाँ पे चार पाँच छः छः किल्स के साथ हैशटैग सेवन पे रहेगी। एट नंबर टीम के पास तीन किल्स है। आईक्यू के टीम्स के पास यहाँ पे चार किल्स है, हैशटैग नाइन पे वो। टीम नंबर टेन के पास चार दो छः सात सात किल्स है। टीम एसजी के पास यहाँ पे चार किल्स है, हैशटैग इलेवन पे रहेंगी वो। एफबी के टीम के पास तीन किल्स है, हैशटैग ट्वेल्व पे रहेंगे वो। जीरो किल्स के साथ साइनेट की टीम हैशटैग थर्टीन पे रहेगी। डीएफसी का स्क्वाड यहाँ पे एक किल के साथ हैशटैग फोर्टीन पे रहेगा। जीरो किल्स के साथ सीआई का स्क्वाड यहाँ पे हैशटैग फिफ्टीन पे रहेगा। ओआरडी का स्क्वाड जीरो किल्स के साथ हैशटैग सिक्सटीन पे रहेगा। आईजी का स्क्वाड यहाँ पे चार किल्स के साथ हैशटैग सेवनटीन पे रहेगा। 31D का स्क्वाड यहाँ पे टू किल्स के साथ हैशटैग 18 पर रहेगा। टीम नंबर 19 के पास चार किल्स है, एक्जर सेवन के पास जीरो किल्स, हैशटैग 20 पे वो। टीम नंबर 21 के पास दो किल्स है। एफबी के जो अकेले हेलफायर बंदे हेलफायर थे एफबी के, वो आई थिंक लेट ज्वाइन कर रहे थे तो वो अपनी टीम के साथ नहीं खेल पाए, तो जीरो किल्स के साथ हैशटैग 22 पे रहेंगे। मी का स्क्वाड यहाँ पे तीन किल्स के साथ हैशटैग 23 पे रहेगा। अभी के लिए ओपी प्रदर्शन सभी टीम्स का काफ़ी ज़्यादा सही प्रदर्शन किया है उन्होंने, सभी टीम्स ओपीआर बहुत सही खेले, मजा आता है। और गाइस जो जो देख रहे हो और लाइक एंड सब्सक्राइब करना भूलना मत। जिस जो जो बंदे अपने थोड़े भाई के चैनल को थोड़ा सपोर्ट कर दो, क्योंकि एक एक सब्सक्राइबर यहाँ पे कीमती है, एक एक सब्सक्राइबर बहुत ज्यादा कीमती है। हाय ब्रो कैसे हो देव भाई, वेलकम टू दिस स्ट्रीम, स्वागत है आपका इस गरीब के चैनल पर। मैं ठीक हूँ, आप बताओ आप कैसे हो। और मैं सजेस्ट करूँगा घर पे रहो, सेफ रहो, बाहर घूमो मत। वैसे अपने लिए पबजी है जो कि अपने घर पे रह के पूरी दुनिया दिखाती है। और गाइज प्लीज़ यार प्लीज़ प्लीज़ मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा, जो जो बंदे नए नए अपने इसको चैनल को ज्वाइन हो रहे हैं, मैं आपको सजेस्ट करूँगा यार सब्सक्राइब कर दो। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आपको सब्सक्राइब कर दो। ये इस पे रिक्वेस्ट मत भेजो गाइस, इस पे मतलब ये एमुलेटर का अकाउंट है, मैं एमुलेटर से कभी खेलता नहीं हूँ, तो बस कास्टिंग के लिए रखा है। और गाइस मैं रिक्वेस्ट करता हूँ यार, एक एक सब्सक्राइबर मेरे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि हर एक सब्सक्राइबर, एक एक सब्सक्राइबर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू। यूट्यूबर के सर का ताज होता है एक सब्सक्राइबर। 250 सब्सक्राइबर्स गोल है आज यार, 250 सब्सक्राइबर हो जानी चाहिए। 243 है, 7 सब्सक्राइबर चाहिए। एक लाल बटन दबाने में यार मैं भी मतलब जब देखता था एक लाल बटन दबाने में अपना कुछ नहीं जाता, लेकिन जो सब्सक्राइब करता है उसको, जो यूट्यूबर है जिसका चैनल है वो, उसको वो बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है एक एक सब्सक्राइबर से। तो गाइज प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, मैं तब तक आपके लिए गाने चलाता हूँ। जब तक सेकेंड आई डी पास नहीं आता है तब तक गाने सुनाओ। और मेरा टिक्की सा इम्युलेटर गेम प्ले, क्योंकि मैं इम्युलेटर से कभी खेलता नहीं हूँ तो मेरे को पता नहीं। थैंक यू। अरे डिले दही भाई, थोड़ा डिले, थोड़ा नहीं अच्छा खासा डिले, डेढ़ मिनट का डिले स्ट्रीम में, तो आप जब भी टाइप करते हो उसके बाद में डेढ़ मिनट बाद ही आपको रिप्लाई दे सकता हूँ, तो थोड़ा पेशेंस रखो यार। ब्रो भाई इग्नोर, अरे दही भाई मैं आपको इग्नोर करके मैं कह रहा हूँ यार, आपके सपोर्ट से तो ही मतलब सब चल रहा है यार। We'll be right back.
लेट्स एम फॉर 30 लाइक्स एंड 250 सब वन डे 10 सब्सक्राइबर्स आज ये यार एक गाने बहुत सही लग रहा है और तो पी क्या लग रहा है जब तक आईडी पास नहीं आ जाता आप ही गाने सुनो म्यूट है स्क्रीन पे माइक अरे बैक नहीं होता एक एक दो मिनट दो मैं आ रहा हूँ ठीक है हाँ अरे मैं छोड़ रहा हूँ लिखी अच्छी ऑनलाइन ट्रेक के जा रहा हूँ दो मिनट में आता ये कह रहा था एक स्ट्रीम बैक नहीं हो रही लाइव स्ट्रीम बैक होती है लौटने पूछ रहे हैं सबसे बार बार चैट में थ्री मोर सब्स टू गो 250 कहाँ भाई 247 हो गए ओ भाई मैंने देखा ही नहीं मैं भी 237 चल रहा था अभी तक वाला स्पेक्टेट स्लॉट उसको
अरे ब्रो तेरा क्या सीन चल रहा, मुझे खुद ही टीम चाहिए, टीम तू होल्ड करता। उस दिन जब तूने ग्रुप में डाला ना, उसके पहले भी मैंने देखा था तेरा कहीं पे T20 में ही कहीं तूने डाला हुआ था क्या अपना रिक्वायरमेंट। सपोर्ट प्लेयर लिखा है उसने, लिखा था आई T1 पे कई वो लिखे हुए थे। खुद ही होल्ड करवा रहा है क्या जरूरत है। मैं कल से करता हूँ कास्टिंग साथ में, क्योंकि फिर अभी इंटरप्ट करे वैसा हो जाता है। एक मैच करे ना आप कास्टिंग।
तो चलो गाइज, जिसने इसने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है ज्वाइन कर लो। मैं ऑन स्ट्रीम उसका कुछ करने आते कि देखता हूँ, एक सेकेंड। हाँ ओके चलो, ओके अरे फिर अभी ठीक है गाइस। जिसने इसने अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो जनता प्लीज, स्पेशल एंड एंजॉय योर स्ट्रीम। यार कितने सब्सक्राइब, ओ 247 गाइस, 3 सब्सक्राइबर चाहिए और अपने को। यार अभी बंदे रूम स्टार्ट होने में 10 मिनट है, तब तक आप गाने ही सुनो। अरे गाइज आप बोल रहे थे स्ट्रीम बैक नहीं जा रही है, मैं थोड़ा बौखला गया ना, स्ट्रीम बैक जा रही है कौन? मैं वही थोड़ा सा ये हो गया। अमीर भाई स्ट्रीम बैक जा रही है, आप बोल रहे थे स्ट्रीम नहीं जा रही है, स्ट्रीम बैक जा रही है। मैं जस्ट अब भी देखा मेरी स्ट्रीम पीछे करके देख लिया, मैं जा रही है, पीछे जा रही है स्ट्रीम, देख सकते हो आप। मॉड्स इन्फॉर्म करते रहो यार।
मैं देख रहा था, मैं वही मॉड्स का मेरे को अभी कॉल आया, तभी मैं देखा था। जा रही है स्ट्रीम पीछे, चेक कर लो एक बार। अरे जा रही है ब्रो, मैंने देखा अभी। अरे स्ट्रीम बैक जाती है क्या माजी? जा रही है यार ब्रो, अभी मोबाइल से भी देखा यार, ला जा रही है स्ट्रीम बैक, जा रही है। देखो मैं देख रहा हूँ अभी, आपको सुनो एक सेकंड, मेरी स्ट्रीम खुद की स्ट्रीम सुनाता हूँ आपको बैक करके। ये देखो मैं, ये देखो के जाएगी, लेकिन ड्रॉप में देखते हैं, प्राइवेट ड्रॉप में। ये देखो मेरी स्ट्रीम का आवाज आपको ही सुनाई दे रहा है, और इसी ने मैं दूसरे मोबाइल से भी चेक किया। मनीष भाई जा रही है पीछे स्ट्रीम, चेक कर लो एक बार। Against the system.
running, running, running away from you. I've been trying, trying, trying to keep my cool. I see what your color shining, shining through. Yeah, I do, that I do. Is it too much to ask? I don't want you back. I don't want you back. Is it too much? तो शुरू हो चुका है अभी का गेम. आवाज में फुल कर देता हूं ताकि दिक्कत ना हो. ओके, तो यहां पे टीएफटी के बंदे फिर से एक बार लेट एंटर करेंगे रूम में, इसलिए वो अपने टीम के साथ नहीं खेल पाएंगे. वो अभी बाहर ही रुक जाएंगे. दो मिनट, तीन मिनट वैसे भी अभी एक्स्ट्रा लेट शुरू किया है गेम. फिर भी यार रूम पे ज्वाइन, जल्द टाइम पे ज्वाइन करा करो यार रूम. This is OP viewers are not giving me to type. आइए तो यहाँ पे उड़ चुका है अपना प्लेन और फ्लाइट पर जाता हुआ नोवर अपने इसे होकर ये काफी मतलब दिक्कत देने वाले सभी टीम्स को, क्योंकि जो बंदे चार्जपुल सिटी या फिर हॉस्पिटल या स्नेहा जाते रजौक जाते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है. उनको व्हीकल का इस्तेमाल करके जाना पड़ेगा और व्हीकल फाइट भी अपने को देखने को मिल सकती है, जहाँ पे अर्ली कैजुअलिटीज़ ये गेम में देखने को मिलेगी ही मिलेगी. उधर काफ़ी टीम्स उतर चुकी है. नोवर अपने इसे जाता हुआ अपना फ्लाइट पाथ फेरीपेयर क्यूरी की तरफ खत्म होता हुआ. अभी आईजीएल ने जो ड्रॉप लोकेशन यहाँ पर डिसाइड करा रहता है वहाँ पे जाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है. अगर ऊपर की तरफ से फ्लाइट पाथ होता है तो हो भी सकता है बंदे पहुंच जाए, लेकिन अभी के लिए तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है सभी टीम्स को. SGOP यस दीप चौधरी भाई, वेलकम टू दी स्ट्रीम. स्वागत है आपका इस गरीब के चैनल पर. डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. तो यहाँ पे नोवर अपने काफी टीम्स उतर चुके हैं. नोवर अपने की तरफ चलेंगे अपन और प्लस बट जाता हुआ बेमैक्स ने अपने नॉक करा एजेंट को. एजेंट भाई फिनिश भी हो जाएंगे बेमैक्स की तरफ से. तो यहाँ पे काफी ज्यादा दिक्कतों में फंसती हुई टीम नंबर 12 आई थिंक. ओके, XR4Y के नो मर्सी ने यहाँ पे बेमैक्स को एक जला बेमैक्स को नॉक कराया. टेड फायर में नॉक हो जाएंगे. स्लेयर ओपन ने यहाँ पे मिथबस्टर को नॉक कराया, फिनिश ऑफ भी कर देंगे. मिथबस्टर यहाँ पे खत्म होते हुए, बेमैक्स यहाँ पे खत्म होते हुए का अर्ली कैजुअलिटीज़ काफ़ी टीम्स को होती हुई दिख रही है अपने को. और यहाँ पे ये ग्राफिक का क्या है भाई, ये लोड क्यों नहीं करता जल्दी, मेरे को पता नहीं. ओके, अभी लोड हो चुके हैं. XLR 7 की टीम काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ चुकी है टीम X4Y की तरफ, XR4Y की तरफ. डेमन BTC यहाँ पे टीवी पे ले रहे, लेकिन यहाँ पे डेमन BTC नॉक करेंगे फ्रिक को. पीछे से नो मर्सी अपने टीम की तरफ से अकेले बंदे बचे. अर्ली स्टेजेस में फाइट लेना काफी ज्यादा दिक्कत में आता हुआ मेरे सजेशन रहेगा एक नो मर्सी भाई फॉल बैक कर लो. पॉइंट्स टेबल में अगर आपको टॉप करना है तो मैं सजेस्ट करूंगा आप सर्वाइवल पॉइंट्स के लिए जाओ. यहाँ पे किलर भाई बंटी भाई को किल कन्फर्म करते हुए काफी ज्यादा अर्ली स्टेजेस में अपने को फाइट देखने को मिल रहा है जहाँ पे. और सर्कल कटता हुआ दोनों आइलैंड पर रहेगा सर्कल, और जो टीम चौरपुर जाना चाह रही थी उनको अभी जोन में आने के लिए दिक्कत होने वाली है. ट्राइनॉक्स ने यहाँ पे हर्ष को नॉक करा है. IQES की टीम यहाँ पे थर्ड पार्टी करती हुई, जो अकेले बंदे ट्राइनॉक्स वो दिक्कत देते हुए XLR7 की टीम को. लेकिन यहाँ पे INH के रोलेक्स दो बंदे बचे और ट्राइनॉक्स यहाँ पे थर्ड पार्टी कर रहे हैं. 1v2 का सिचुएशन नो मर्सी के लिए.
ये फाइट को निकलते देखने लायक हो सकता है। नो मर्सी को अगर पता नहीं होगा तो ट्राइनॉक्स उनका किल कंफर्म करेंगे और सीधा फिनिश कर देंगे। ओपन में जा रहे हैं नो मर्सी और उनके पीछे रुके ट्राइनॉक्स भाई, क्या कर रहे ट्राइनॉक्स भाई, उनके सामने ही बंदे। ओके इसी के मैं बात में कर रहा था, एक जो फुटस्टेप सुने देता है भाई, साउंड क्लू लेना काफी ज्यादा एडवांटेज दे सकता है साउंड क्लू आपके लिए। यहाँ की तो फाइट अभी के लिए तो खत्म हो चुकी है, पोचिंग की चलते पोचिंग के भी दो स्क्वाड अपने को दिख रही है, टीम नंबर 20 और टीम नंबर 10 आपके सामने, जो कि 31 का स्क्वाड है और कर्स का स्क्वाड है। यहाँ पे कौन सी टीम यहाँ पे फाइट निकाल के लेके जाएगी देखना चाहेंगे। 31 का स्क्वाड 3-1 के स्प्लिट में ऑलरेडी हो चुका है, कर्स की टीम आपके सामने दिख रही है और ये फिर से एक बार रेंडर का ग्लिच होता हुआ, ये टीम ये गेम काफी ज्यादा रेंडर हो रही है। और गाइस जो जो नए बंदे जुड़ रहे हैं यार, लाइक एंड सब्सक्राइब करना भूलना मत, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। 250 सब्सक्राइबर आज का गोल है, 250 सब्सक्राइबर होनी चाहिए यार, मजाक कर दो थोड़ा, अपने भाई का भी दिल खुश कर दो। और फ्लेयर चलिए, फ्लेयर भाई कहाँ पे चलिए, फ्लेयर आई थिंक विंचेस्टर स्पोर्ट्स के पास। यहाँ पे दो दो स्क्वाड अपने को दिख रही है, टीम नंबर 11 और टीम नंबर 7 उनके पास है, लेकिन मिलिट्री चलती हुई दो दो फ्लेयर। प्राइवेट ड्रॉप मंगाए यहाँ पे टीम नंबर 5 ने, जहाँ पे देखना चाहेंगे यार एक बहुत ही ज्यादा रेंडर होता है, लेकिन चलो कोई दिक्कत नहीं, टीम नंबर 5 को देखेंगे। एयर ड्रॉप में क्या आता है भाई, काफी ज्यादा रेंडर हो रहा है यहाँ पे, दो ड्रॉप आ चुके हैं टीम नंबर 5 के पास जो कि एसजी की टीम है भाई। इतना ज्यादा क्यों ये हो रहा है, इसे मजा नहीं आता रेंडर होता है तो। कर्स के और पोचिंग की फाइट छिड़ चुकी है, जहाँ पे दो बंदे नॉक हो चुके, थक भाई भी यहाँ पे डाउन हो चुके, 31 का स्क्वाड यहाँ पे काफी दिक्कतों में फंसता हुआ, ज्यूस भाई और थक भाई नॉक हो चुके, भावी भा ओपी वो भी नॉक हो चुके, उनका किल कंफर्म कर चाहेंगे। डेथ लॉक अकेले अपने टीम की तरफ से बचे, 31 के टीम का यहाँ पे काफी निराशाजनक प्रदर्शन, कर्स की टीम यहाँ पे उनको हावी होना चाहेंगे। डेथ लॉक भी स्पॉट हो जाएंगे, वो भी 80% एचपी पे ड्रॉप डाउन हो जाएंगे, सामने आ चुके हैं शॉट गन से ले लेंगे एक बंदे को नॉक एंड किल कंफर्म करना चाहेंगे, एक बंदे का किल कंफर्म करा है, शॉट गन है उनके हाथ में, लेकिन यहाँ पे कर्स की टीम कोई भी यहाँ पे एक बंदे को नॉक जरूर करता लेकिन किल कंफर्म नहीं कर पाए। और 31 की टीम का ये भी मैच में एक निराशाजनक प्रदर्शन और वो खत्म हो चुके हैं। फर्स्ट टीम यहाँ पे अपने को अलविदा कहती हुई जो कि 31 की टीम होगी, पोचिंग की कर्स की टीम अपने लिए होल्ड करना चाहेगी। और डे 3 ने यहाँ पे सीआई के बंदों का फाइट चलता हुआ, क्रिस्ट गोन ओपी को नॉक कर रहा है, सीआई के बंदे ट्रेड फायर में से बंदे को नॉक करेंगे, ये फाइट कहाँ पे चल रहा है देखना चाहेंगे यार, दिखा तो दो। ओके यहाँ पे फाइट चल रहा है, प्रिमोस के तरफ फाइट चल रहा है ये, और आई थिंक एक सी के बंदे यहाँ पे खत्म हो चुके हैं, चार किल्स आ चुके हैं, नहीं ये तो कर्ज की टीम है, प्रिमोस की तरफ चलेंगे, सीआई की टीम के आई थिंक दो बंदे नॉक है, यस दो बंदे नॉक है, उत्कर्ष भाई अपनी टीम की तरफ से अकेले बंदे बचे, ब्लिंक ओपी यहाँ से रेड जोन का शिकार हो जाएंगे शायद, ये इस रेड जोन का शिकार हो जाएंगे भाई, रेड जोन कति ओपी। प्रिमर्स का ये फाइट खत्म होता हुआ, जहाँ पे सीआई का स्क्वाड यहाँ पे प्रभुत्व मिलाता हुआ यहाँ पे रुकेगी, IQES के ट्राइनॉक्स यहाँ पे 1007 को नॉक करेंगे अकेले बंदे अपनी टीम की तरफ से, लेकिन ट्राइनॉक्स यहाँ पे खत्म, रोलेक्स भाई यहाँ पे उनको खत्म कर देंगे। नाइटमेयर यहाँ पे एमिका स्क्वाड के साथ फाइट ले रहे हैं, एमिका स्क्वाड कहाँ पे देखना चाहेंगे, एमिका स्क्वाड ओके यहाँ पे फाइट चल रहा है, साइनाइड की पुनिया यहाँ पे बाजलियो को नॉक कर देंगे, नाइटमेयर यहाँ पे काफी लो एचपी पे बचे, 30% एचपी उनकी बची, लेकिन एमी की टीम यहाँ से फॉल बैक करके एक अच्छा खासा पोजीशन अपने होल्ड करना चाहेंगे, लेकिन डेमन को गॉड वाइटी का यहाँ पे किल कंफर्म करते हुए, साइनेट पुनिया यहाँ पे टॉक्सी का किल कंफर्म करेंगे, साइनेट पुनिया यहाँ पे डेड शॉट को भी कंफर्म करेंगे। आई थिंक डीएफसी की टीम यहाँ पे खत्म हो चुकी है, ओके मी की टीम यहाँ से फॉल बैक करना चाहेगी ताकि एक अच्छा खासा पोजीशन या फिर अच्छा खासा कंपाउंड होल्ड कर सके वो, और यहाँ से वो निकल चुकी है, लेकिन एमी की टीम को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों में डाल दिया था, और जिसका कारण डेमन गोड वाईटी और बंटी यहाँ पे फिनिश ऑफ हो चुके हैं, दो ही बंदे बचे जिनको आगे की फाइट लेनी है, और आगे की फाइट काफ़ी ज़्यादा दिक्कत देने वाली उनको, क्योंकि वो ऑलरेडी 2 मैन डिसएडवांटेज में जा चुके हैं।
आईएसजी के बंदे के पास चलते हैं। इनके पास अभी भी एक स्क्वाड दिख रही थी, लेकिन एक्जला रेट का स्क्वाड यहाँ पे अपने को दिख रहा है। एक्जला रेट का है या फिर पीएसटी का है पता नहीं, दो दो बंदे उनके पास। बाकी अभी के लिए तो किधर भी फाइट नहीं होगी, लेकिन एफबी के बंदों ने यहाँ पे मंगा चुका है फ्लेयर ड्रॉप, जहाँ की फ्लेयर ड्रॉप में आ चुकी है एडब्ल्यूएम और डीबीएस। डीबीएस का तो ये मैंने ऐसे सुना था, ये डीबीएस गन बस वीटीआर की टीम के लिए बनी है, क्योंकि वही चलाते हैं भाई डीबीएस। भाई इतनी लेट क्यों, घर दिख रहे, नेट स्लो है क्या? अभी क्या बताओ अभिजीत तुझे, अरे एमुलेटर का ग्लिच है, मेरे को नहीं पता। अभी 100 Mbps का स्पीड है, उससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकता कुछ। ये इमुलेटर का ग्लिच है, आई कैन डू एनीथिंग। एफबी की टीम यहाँ पे ड्रॉप लूटेगी, जहाँ पे उनके पास लेवल 3 के गियर्स रहेंगे। बाकी की टीम यहाँ पे देखते हैं अभी फाइट कहाँ कहाँ पे चलता है। ओके एफजी की टीम के पास और एक, उन्होंने भाई तीन तीन फ्लेयर ड्रॉप है उनके पास, काफ़ी अच्छी खासी लूट होने वाली है। जहाँ पे ग्रोजा और MK40 उनके पास रहेगी। ग्रोजा हाइस्ट डैमेज गन मैं बोलना चाहूँगा, दोनों काफ़ी ज़्यादा हाइस्ट डैमेज गन है। MK40 अगर आप ऑटो पे चलाते हो तो काफ़ी ज़्यादा डैमेज देती है वो गन। सभी के पास यहाँ पे अच्छी खासी, लेकिन डिस्ट्रॉयर ने यहाँ पे एमी के स्मिथ को नॉक करा है। डिस्ट्रॉयर भाई गाड़ी से गिर के नॉक हो जाएंगे, ये काफ़ी ज़्यादा ब्लंडर होता हुआ। एमी के स्क्वाड के साथ एमी के स्मिथ का किल कंफर्म करेंगे, और आई थिंक एमी के अकेले बंदे बचे जो यहाँ पे फाइट लेंगे। एमी के बंदे सीधा गए थे, डिस्ट्रॉयर रूपी यहाँ पे नॉक पड़े, उनको रिवाइव दिया जा रहा है, लेकिन ग्राउंड पे चलेंगे। यहाँ पे कौन कहाँ पे, ओके दयाल सर यहाँ से निकलना चाहेंगे। स्मिथ भाई का किल कंफर्म कर चुके हैं, दयाल सर अपने टीम की तरफ से अकेले बंदे बचे जो कि यहाँ से अच्छा खासा पोजीशन अपने लिए होल्ड करना चाहेंगे। दयाल सर जा रहे हैं, लेकिन उनके पीछे डिस्ट्रॉयर रूपी नॉक हो गए थे, उनको भी रिवाइव मिल चुका है। तो TKM के बंदे जो कि पिछले गेम में उन्होंने निकाला है विनर चिकन डिनर, और एक फ्लेयर मेरे को दिख रही है जहाँ से आता है, वहाँ पे क्या क्या मिलता है देखना चाहूँगा मैं। टीम नंबर 7 के पास मुझे टीम नंबर एक के बंदे दिख रहे जो कि अपने टीम के साथ नहीं खेल पाए। बादशाह, ओके TFT बादशाह यहाँ पे आपके सामने, स्मोकर शायद स्पॉटेड है उनके तरफ से। स्मोकर भाई ये क्या ही रेंडर का ग्लिच हो रहा है, मेरे को पता नहीं। ओके स्मोकर भाई यहाँ पे गाड़ी लेके कंपाउंड होल्ड करना चाहेंगे। गॉड FTW यहाँ पे डैमेज देते हुए बादशाह भाई को, 50% HP पे ड्रॉप डाउन हो जाएंगे। लेकिन अगर चार बंदे इन पे चढ़ते तो अकेले बंदे तो दिक्कत भरी बात हो सकती है बादशाह के लिए। अभी बाकी के फाइट यहाँ पे 20 नंबर 23 और टीम नंबर 3 जोन का डैमेज लेते हुए जोन में एंटर करेगी, लेकिन टीम नंबर 18 यहाँ पे स्वागत करने के लिए खड़ी होगी टीम नंबर 3 का। ये दिक्कत वाली बात हो सकती है, देखेंगे अभी ये कहाँ से फाइट कैसे चलती है, कैसे हो। अरे गोस्ट भाई बहुत बढ़िया हूँ, आप बताओ। मॉड से हटा दिया ब्रो आपने, आई थिंक HD ग्राफिक्स करो। अरे HD किया है तभी तो ऐसा चल रहा है, HDR था तो सही चल रहा था। गोस्ट भाई आपने आज जो मीटिंग थी वो अटेंड नहीं करी है। टीम नंबर 18 काफी स्प्लिट हो चुकी है, टीम नंबर 3 उनके काफी ज्यादा क्लोज दिख रही है अपने को। ओके यहां से निकल रही टीम नंबर 18 यहां से निकल रही है। टीम नंबर 3 को भी यहां पे जोन में निकलना होगा। टीम नंबर 23 जोन का डैमेज लेते हुए जोन में एंटर करेगी। टीम नंबर 8 भी जोन का डैमेज लेते हुए जोन में एंटर करेगी, लेकिन यहां पे सर्कल कटता हुआ दोनों आइलैंड पर रहेगा। लेकिन अभी के लिए तो 60% या फिर 80% मैं कहूंगा कि जोन मेन आइलैंड पर रहेगा, और 20% जोन यहाँ पे नीचे वाले मिलिट्री वाले आइलैंड पे होगा। तो टीम नंबर 17 का यहाँ पे फाइट हो सकता है टीम नंबर 21 के साथ, जो किसी ये कौन सी टीम है पता नहीं, क्लाइंट टैग सेम नहीं है इनका, लेकिन फिर भी यहाँ पे फाइट हो सकता है। टीम नंबर 17 के सामने से रोटेशन जा रहा है, तो फाइट यहाँ पे देखने लायक हो सकते हैं। गाइस जिसने इसने अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। और यहाँ पे शॉट्स तो कनेक्ट हुए थे, लेकिन यहाँ पे साइन ओके टीम नंबर ट्वेल्व यहाँ पे काफी पास आ चुके हैं। रोलेक भाई अपने टीम के तरफ से जो अकेले बंदे बचे उन्होंने नॉक करा है यहाँ पे श्लोक भाई को, ले एक बंदा यहाँ पे काफी ज्यादा दिक्कत होता है। पुनिया भाई अपने टीम के तरफ से अकेले बंदे बचे यहाँ पे, गर्ल्स के जीव स्ट्रिक भी टीसी को नॉक करेंगे, इंस्टेंट फिनिश भी कर देंगे। रोलेक्स भाई एक एग्रेशन में जाते हुए श्लोक भाई को नॉक कर चुके हैं, वो पुनिया भाई को क्या ले पाएंगे देखना चाहेंगे। श्लोक का किल कंफर्म करेंगे, रोलेक्स भाई की तरफ चलते हैं। पुनिया भाई स्पॉटेड है,
ये फाइट कैसे निकलते देखेंगे देखेंगे रोलेक्स भाई। यस प्रणव भाई दै रिवार, इसलिए आप होते तो दिक्कत नहीं आती है। पुनिया भाई स्पॉटेड है, दोनों ने हेल्थ लगा चुके हैं, 100% एचपी उन्होंने फुल कर रखी है। लेकिन अमन भाई यहाँ पे माफिया वाइटी को नॉक करेंगे, पुरोहित भाई यहाँ पे आई जी के गोकू को नॉक करेंगे। यूजी वर्सेस M4 का यहाँ पे ओके, यूजी वर्सेस AKM निकल चुके हैं। रोलेक्स भाई यूजी वर्सेस AKM चलेगा, 1v1 का फाइट था जहाँ पे यूजी जीतेगी। पुनिया भाई ने जिगल करके क्या ही नॉक निकाला, नॉक नहीं बोल सकते, फिनिश ऑफ किया। लेकिन अभी वो अपने टीम की तरफ से अकेले बंदे बचे। काफ़ी सारी टीम से यहाँ पे सेंट्रल में आ चुकी है, काफ़ी सारा ब्लंडर और क्लस्टर यहाँ पे मस्त हुआ। विंचेस्टर स्पोर्ट का यहाँ पे फाइट चल सकता है, लेकिन यहाँ पे CIA के बंदों का भी फाइट चल रहा है टीम नंबर 3 के साथ। एक क्लस्टर यहाँ पे मच चुका है, क्लस्टर पे देखेंगे यहाँ पे कौन सी टीम यहाँ पे कैपिटलाइज करेगी। सॉरी मैं भूल गया था, अरे मैंने सबको टैग किया था, मैंने कल रात में अनाउंस भी किया था। यहाँ पे IN49 के किलर एक बंदे को नॉक करेंगे। टीम नंबर 21 काफी ज्यादा दिक्कत दे रही है विंचेस्टर स्पोर्ट्स की टीम को। ORD के ईगल पे नॉक एंड फिनिश हो जाएगा। एक्सेल और हॉर्नेट की तरफ से नवीन BTC यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। प्रेसिडेंट की तरफ से विंचेस्टर स्पोर्ट्स की टीम काफी ज्यादा दिक्कतों में फंसती हुई, काफी ज्यादा दिक्कत दे रहे हैं उनको। लेकिन IG के संजय जेजी का नॉक करेंगे। इग्नाइट का स्क्वाड भी यहाँ पे थर्ड पार्टी करने को आ चुका है और ये पुश करना चाह रहे थे टीम नंबर 21, लेकिन यहाँ पे वो रुक चुके हैं क्योंकि उनको शॉट्स चल चुका है कि पीछे से बंदे आ रहे हैं। इग्नाइट का स्क्वाड यहाँ पे थर्ड पार्टी करने आ चुका है। विंचेस्टर स्पोर्ट के आई थिंक टॉक्सिक गैरवी अकेले बंदे बचे अपनी टीम की तरफ से, अगर वो रिवाइव देने आते तो स्पॉट हो जाएंगे इग्नाइट के स्क्वाड की तरफ से और विंचेस्टर स्पोर्ट्स यहाँ पे खत्म हो सकती है। लेकिन वॉरलॉर्ड यहाँ पे AWM का चटकर लगाते हुए शूटर में नॉक हो जाएंगे। प्रेसिडेंट यहाँ पे जेजी का किल कंफर्म करेंगे, तो किल किसी और नॉक किसी और का और किल किसी और लेके जा रहे हैं। इग्नाइट का स्क्वाड का किल यहाँ पे लेते हुए टीम नंबर 21 का स्क्वाड। टॉक्सिक गैरवित आ चुके हैं नवीन भाई की तरफ, नवीन भाई को रिवाइव की प्रोसेस चालू कर चुके हैं वो। आगे की फाइट देखेंगे यहाँ पे और कहाँ पे हो सकती है। टीम नंबर 19 का जो कि DC का स्क्वाड है यहाँ पे, उनका फाइट हो सकता है टीम नंबर 4 के साथ जो कि आई थिंक FB के 3 बंदे ओके। और ये नेट कनेक्ट होगा, दिनू ओपी का नेट जाता हुआ, जट YT नॉक हो जाएंगे। नवीन BTC को फिर से नॉक करेंगे ट्रैवलर। विंचेस्टर स्पोर्ट्स की टीम यहाँ पे अपने को खत्म होते हुए दिख सकती है, लेकिन लियो ओपी यहाँ पे आगे जाके खत्म करना चाहेंगे। लियो ओपी का 20% इस पे ड्रॉप डाउन हो चुके वो। और यहाँ पे FB की टीम एग्जिट लेते हुए अच्छा एक कोऑर्डिनेटेड पुश और यूटिलिटीज का इस्तेमाल अपने को देखने को मिला है। और इन विंचेस्टर स्पोर्ट्स का स्क्वाड यहाँ पे खत्म हो चुका है, आई थिंक नवीन भी खत्म हो चुके हैं ओके। विंचेस्टर स्पोर्ट्स का स्क्वाड यहाँ पे खत्म हो चुका है। इग्नाइट का स्क्वाड यहाँ पे कैपिटलाइज करना चाहेगा। कर्स के जीव से यहाँ पे मॉर्टिफायर को नॉक करना चाहेगा। प्रेसिडेंट स्पॉटेड, प्रेसिडेंट पर शॉट करने करे संजय ने, 50% HP वो ड्रॉप डाउन हो चुके हैं। इग्नाइट के दो बंदे आगे आ चुके हैं, प्रेसिडेंट भाई यहाँ पे स्पॉट कर चुके हैं संजय को। यह संजय के लिए दिक्कत भरी बात हो सकती है, संजय यहाँ पे किसी भी वक्त नॉक हो सकते हैं क्योंकि प्रेसिडेंट भाई ये ऑलरेडी TPP ले रहे हैं। उधर एक नेड कुक करा है, अगर ये नेड कनेक्ट होता है तो प्रेसिडेंट भाई यहाँ पे नॉक हो सकते हैं, लेकिन कुक करके उन्होंने छोड़ दिया है। प्रेसिडेंट भाई की तरफ चलते, संजय भाई की तरफ भी नेड आ रहे। प्रेसिडेंट भाई कहाँ पे है, या आगे या फिर पीछे देखना चाहेंगे अपन। ओके प्रेसिडेंट भाई पीछे की तरफ है तो दिक्कत वाली बात नहीं होगी। टीम नंबर 21 और IG के फाइट, IG के बंदों के यहाँ पे फाइट होना ही होना है। वो इशू यहाँ पे काफ़ी मेरे को पीछे तरफ दिख रहे जो कि दिक्कत वाली बात हो सकती है, क्योंकि अगर यहाँ पे थर्ड पार्टी करने के लिए और कोई टीम आ गई तो इग्नाइट की टीम दिक्कत में फंस सकती है, क्योंकि वो ओपन में और टीम नंबर 21 के पास यहाँ पे अच्छा खासा कंपाउंड है, तो वो तो सेफ हो जाएंगे, लेकिन इग्नाइट की स्क्वाड यहाँ पे दिक्कत में आ सकती है। संजय भाई एक अच्छे खासे फ्लैंक एंगल निकाल रहे हैं अपनी टीम की तरफ से, संजय भाई लेट चुके हैं। देखते हैं ये फाइट इग्नाइट की टीम कैसे निकलती है। ट्रैवलर भाई यहाँ पे स्पॉटेड है और नॉक भी कर देंगे। ये अच्छा खासा प्रदर्शन आता हुआ इग्नाइट की टीम की तरफ से, ये एक ओपनिंग हो सकता है इग्नाइट की टीम को। शाइन भाई नीचे, शाइन भाई भी आई थिंक स्पॉटेड है। दूसरा बंदा भी आ जाएगा, प्रेसिडेंट भाई भी यहाँ पे नॉक हो जाएंगे। दो बंदे नॉक के आगे जाना चाहेंगे इग्नाइट के स्क्वाड। संजय भाई का काफी ओपी प्रदर्शन, संजय भाई आगे जा रहे हैं, शाइन को स्पॉट कर रखा है उन्होंने, तो ये नॉक निकालेंगे या फिर आगे चल के रिवोल्ट भाई अपनी टीम की तरफ से बचे, तो फाइट कैसे निकालेंगे देखना। ट्रैवलर भाई का किल कंफर्म करेंगे, प्रेसिडेंट भाई का किल कंफर्म करेंगे। संजय भाई दो किल्स संजय भाई के हो चुके हैं। शाइन भाई यहाँ पे ऊपर की तरफ है, शाइन भाई भी स्पॉटेड है।
रिवोल्ट यहाँ पे नॉक हो जाएंगे। अकेले बंदे बच्चे शाइन, अभी शाइन देखते ये फाइट कैसे निकलते। सभी बंदे आ चुके हैं, शाइन भाई ऊपर से जा रहे थे। और शॉट कनेक्ट होगा मांबा का, नहीं मांबा का नहीं कनेक्ट हो, आई थिंक डाकू का। ओके डाकू को मिलता हुआ लास्ट किल और 321 यहाँ पे हो जाएगी खत्म। लेकिन जैसे ही ओआरडी के बंदे अपने को दिख रहे, जीव ने यहाँ पे संजू ओपी को कार्ड ब्लास्ट में आई थिंक फिनिश ऑफ कर चुके हैं वो। साइनेड के पुनिया यहाँ पे आ रहे हैं, लेकिन साइनेड के सामने ही बंदे हैं तो दिक्कत भरी बात हो सकती है 317 के साइनेड के बंदों के लिए। लेकिन वो जोन में एंटर करेंगे ही करेंगे। एक सेंटर में एक यहाँ पे क्लस्टर बन चुका है पूरा, टीम नंबर 10 भी यहाँ पे, टीम नंबर 14 भी यहाँ पे, और टीम नंबर 14 के काफ़ी ज़्यादा क्लोज में जैसे कि देख रहा हूँ, टीम नंबर 14 के पास काफ़ी ज़्यादा क्लोज टीम नंबर 5 की भी, टीम नंबर 5 भी है। और डी के लकर ओपी अकेले बंदे बचे थे और नेड़ जाता हुआ कार्नेज का और ख़त्म हो जाएगी और डी की टीम। टॉप 13 टीम्स आपके सामने, टॉक्सिक गैरवी तो ओपी अरे मर चुका है वो, मर चुका है, उसकी आत्मा को भगवान पबजी गॉड शांति दे। शॉट्स फायर करे जा रहे टीम नंबर 10 के तरफ से, टीम नंबर 10 काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दे रही है टीम नंबर 23 को, एक जला का स्क्वाड को डैमेज तो पड़ा है, तुमने दिया ही नहीं था। अरे मेरे पास स्ट्रीम मोड का टैग नहीं था, अरे ऑलरेडी तुम्हारे पास स्ट्रीम मोड का ये तुमको ऑलरेडी दे चुके हैं, लेकिन अभी मैनेजर ने आपका वो मोड का रोल निकाल दिया है। मैं बोलता हूँ फिर से, एक कार ब्लास्ट या आई थिंक बगी ब्लास्ट कर चुके हैं एक्सेलरेट के बंदे, लेकिन टीम नंबर 5 यहाँ पे सैंडविच पोजीशन में फंस चुके हैं क्योंकि उनके पीछे एक्सेलरेट का स्क्वाड है और सामने कर्स का स्क्वाड है, तो दोनों टीम्स यहाँ पे एसजी की टीम को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों में डाल सकती है। बादशाह यहाँ पे कैसे वैसे करके भाई जोन में, जोन में तो आ चुके हैं वो, काफ़ी ज़्यादा लंबा रोटेशन उनके तरफ से देखने को मिला है अपने को। एमी के बंदे भी अभी तक जिंदा है और यहाँ पे दानों को नॉक पड़ा है वॉरलॉर्ड का चलता हुआ, वॉरलॉर्ड भाई ने क्या ही एडब्ल्यूएम से चटकारा लगाते हुए दानो भाई नॉक हो चुके। एजी की टीम यहाँ पे एग्रेशन में आते हुए, एजी की टीम यहाँ पे पुश कर चुकी है, वॉरलॉर्ड भाई आगे आ चुके हैं अपने टीम के तरफ से, आगे ऊपर जाएंगे लेके, लेकिन एक सुप्रीम वॉली के तरफ सुप्रीम वॉली दोनों का कनेक्ट होगा। 20% एचपी पे ड्रॉप डाउन हो चुके दोनों बंदे 20% एचपी पे, तो ये दिक्कत भरी बात हो सकती है। वॉरलॉर्ड भाई यहाँ पे हील कर चुके, आगे जाना चाहेंगे, एक नॉक निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे इजी भाई भी हो जाएंगे नॉक और फिनिश भी कर देंगे उनको। एजी का स्कोर काफी ज्यादा डोमिनेशन कर रहा है और अज्जू ओपी यहाँ पे नॉक एंड फिनिश अज्जू ओपी का होता हुआ। ज्यूस भाई अच्छे अकेले बंदे बचे थे, ज्यूस भाई भी हो जाएंगे खत्म और कर्स का स्कोर यहाँ पे लेगा अपने को अलविदा कह के ही जाएगा। अभी एक्सेलरेट का स्क्वाड यहाँ पे इन पे थर्ड पार्टी कर सकता है क्योंकि अगर इन्होंने शॉट सुने तो एक्सेलरेट का स्क्वाड यहाँ पे थर्ड पार्टी करना चाहेंगे, लेकिन एम्परर भाई को यहाँ पे रिवाइव मिल चुका है तो अगली फाइट निकालनी चाहेंगे। लेकिन इग्नाइट का स्क्वाड देखते इग्नाइट का स्क्वाड जा रहा है टीम नंबर 3 के पास, शायद डाकू भाई को यहाँ पे फुटस्टेप आ चुके तो उन्होंने गाड़ी मोड़ लिया। शॉट्स फायर करे जा रहे, शॉट्स अभी के लिए तो कनेक्ट नहीं हुए। यू विल अर्न इट अगेन गोस्ट ब्रदर, आई होप यू विल अंडरस्टैंड द मैनेजमेंट रूल्स, वी आर वेटिंग टू सी यू बैक एज मोड, वर्क हार्ड प्ले हार्ड। आ ये पेडी भाई ओपी टीम नंबर 8 और जोन काफ़ी मतलब क्या ही बोलूँ, जोन क्या ही हार्डशिप प्लेयर जोन है, 8 नंबर टीम बस जोन में रहेगी। इग्नाइट की टीम जोन में एंटर करना चाहेगी, टीम नंबर 19 भी यहाँ पे जोन में एंटर करना कर रही है, लेकिन इनकी व्हीकल काफ़ी ज़्यादा डैमेज है। टीम नंबर 19 हमें जोन में एंटर करी है, सभी टीम्स को अभी के लिए तो जोन में आना है, बस टीम नंबर 19 यहाँ पे इग्नाइट के स्क्वाड को शॉट्स फायर करी है, तो देखना चाहेंगे अगली फाइट कैसे निकलते। वेशु के व्हीकल काफ़ी व्हीकल पे डैमेज पड़ा है, लेकिन व्हीकल के साथ उन्होंने पत्थर का कवर लिया, ये बहुत सही था, व्हीकल भी कवर में लगा चुके हैं वो। और उनके पीछे से जैसे कि मैं देख रहा हूँ टीम नंबर 3 भी उनके तरफ आ रही है, टर्टल गेमिंग आई थिंक स्पॉटेड है, यस उनके व्हीकल भी स्पॉटेड है, पूरा वाईटी भी यहाँ पे स्पॉटेड है। स्लॉट 19 दिखाओ, स्लॉट 19 यस डीसी का स्क्वाड वो रोटेशन दे रहा है, वो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दे रहा था टीम नंबर 3 को। किलर भाई काफ़ी मतलब मौत को छुके वापस आ गए वो, एक्सेलरेट के संजू ओपी ने यहाँ पे टर्टल गेमिंग को नॉक कराया, लिए ओपी यहाँ पे आईजी मांबा का व्हीकल डैमेज करके वो उनको भी डैमेज देने की कोशिश करें, लेकिन संजय टर्टल गेमिंग का किल चुराएंगे। इन आई 419 यहाँ पे किलर खत्म हो चुके, गॉड एफटीडब्ल्यू यहाँ पे नॉक करेंगे एक बंदे को,
लेकिन यहाँ पे किल स्टीलिंग काफी ज्यादा देखने को मिल रही, काफी ज्यादा क्लोज से जा रही थी टीम, भाई टीम इलेवन क्या ही भाई, कतई ओपी टीम नंबर इलेवन, और कतई ओपी ड्राइविंग देखने को मिली। लेकिन ये भी ये पार्टी ज्वाइन करना चाहेगी, रुक तो गए, ये अच्छे खासे किल निकाल सकते हैं, ये तो ये भी जोन में, तो ये भी फाइट देखने को मिल सकते अपने को। अभी के लिए जाएंगे आप टीम नंबर 19 के पास, क्योंकि टीम नंबर 19 काफी ज्यादा अग्रेशन दिखा रही है, दिनो ओपी को काफी ज्यादा डैमेज पड़ा है, और ये मांबा का नेड आता हुआ दिनो ओपी को लेकर जाएगा, दिनो ओपी हो जाएंगे नॉक। टीम नंबर 19 जो कि डीसी की टीम है, काफी ज्यादा दिक्कतों में फंसती हुई दिख रही है अपने को, पीछे से कवर आता हुआ रेज भाई काफी ज्यादा ओपन में प्रोन हो जाएंगे, संजय भाई आ गया चुके, दिनो ओपी उनके सामने ही है, मांबा को काफी ज्यादा डैमेज पड़ा है, विशु ओपी, विशु और डाकू जहां पे पीछे, मांबा भाई रिवाइव कर चुके अपने हेल्थ। अरे इसका क्या बज रहा है, ओके तो इग्नाइट के स्क्वाड यहाँ पे संजय भाई काफी ज्यादा फ्लैंक एंगल पे जाते हुए, लेकिन पीछे लियो ओपी उनको कतई ओपी सपोर्ट देते हुए, संजय भाई हो जाएंगे नॉक, मांबा भाई उनको, संजय भाई को रिवाइव देना मुश्किल हो सकता है क्योंकि वो ओपन में ही नॉक पड़े, पीछे से इनका कवर कितने जल्दी आता है देखना चाहेंगे। लेकिन अभी सभी टीम्स, ये नीचे वाली सभी टीम्स को जोन में जाना है, टीम नंबर 8 के ऊपर जोन फेवर करता हुआ, टीम नंबर 8 बस जोन में रहेगी, बाकी सभी टीम्स को जोन में जाना है। लेकिन पीछे से, अरे भाई ये क्या ग्लिच हो रहा है, तो इग्नाइट का शॉट दोनों तरफ से, यहाँ पे शॉट जोन स्मोक के थ्रू यहाँ पे नॉक करा है मांबा भाई ने, यहाँ पे रेज भाई को, रेज भाई हो चुके हैं नॉक, दिनू ओपी यहाँ पे शॉट्स कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, संजय भाई को रिवाइव करने की प्रोसेस कितनी जल्दी स्टार्ट करते देखना चाहेंगे, रेज यहाँ पे नॉक पड़े, दिनू ओपी उनको रिवाइव देना चाहेंगे, एक स्मोक करके रिवाइव देना पसंद करेंगे वो, आई थिंक स्मोक करेंगे या नहीं देखना चाहेंगे। मिहिर चौधरी, वेलकम टू स्ट्रीम मिहिर, डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, बी पेशेंट एवरीवन, बी एज देयर इज अ बिट डिले, यस, अरे एक सब्सक्राइबर चाहिए आज के गोल कंप्लीट करने के लिए। डक ओके यहाँ पे 7-0 ओपी यहाँ पे डैमेज दे रहे, लेकिन डाकू भाई ने उनको स्पॉट कर रखा, वैश्य भाई काफी ओपन में वो उन्होंने कार रुकाई थी, उसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा, वैश्य हो चुके हैं नॉक, मामा भाई भी हो चुके हैं नॉक, लेकिन ट्रेड फायर में डाकू करेंगे नॉक, ये दिक्कत भरी बात हो सकती है डीसी की टीम के लिए, क्योंकि ये फाइट जल्दी खत्म करना चाहेंगे, 2v4 का 2v3 का सिचुएशन है, रेव देने पहुंच चुके हैं बंदे डीसी के, लेकिन रेज काफी ज्यादा आगे आज जा चुके, डाकू भाई उनको भी नॉक कर देंगे, डाकू भाई का काफी ओपी प्रदर्शन डाकू भाई की तरफ चलेंगे, मॉली कनेक्ट हो चुका है उनको, ये मॉली उनको नॉक कर देगा, और डीसी की टीम ने ये फाइट निकाल चुके है, दिन ओपी का मॉली कनेक्ट होगा, लास्ट किल उनको कनेक्ट होगा और खत्म हो चुके है इग्नाइट का स्क्वाड। अभी टीम को जोन में जाना है, अभी जोन में देखते हैं बस टीम नंबर 8, टीम नंबर 11 और बाकी टीम जोन के एज पे रहेंगी, टीम नंबर 19, टीम नंबर 7 और टीम नंबर 17, इन तीनों टीम्स को जोन में जाना है, टीम नंबर 22 एज पे खेलना पसंद करेंगी, टीम नंबर 8 के पास काफ़ी अच्छा पोजीशन है उन पे, तो यहाँ से वो सभी टीम्स को दिक्कत दे सकती है अगर ये जोन होल्ड करते हैं तो, अगर ये कंपाउंड होल्ड करते हैं तो। ओके और फाइट देखते हैं, और फाइट कहाँ पे चलती है, टीम नंबर 19 के दोनों ओपी यहाँ पे जोन में एंटर कर चुके हैं, बाकी बंदों को जोन में आना है, अभी भी जोन में एंटर करके व्हीकल का कवर बना के लेट चुके हैं वो, बाकी टीम्स भी उनको ज्वाइन करना चाहेगी, लेकिन टीम नंबर 11 उनको एक सरप्राइज दे सकते हैं, डिस्ट्रॉयर ने यहाँ पे डेविल अनमोल को नॉक अनफिनिश कर चुके हैं, मी के अकेले बंदे बचे थे वो भी खत्म हो चुके हैं पांडा ओपी की तरफ से, तो इस सभी तरफ फाइट चल रही है, टीम नंबर 18 बस किल उठा रही है, टीम नंबर 18 के पास काफी अच्छा सीआई के उत्कर्ष यहाँ पे रेज को नॉक करेंगे, डीसी की रेज यहाँ पे फिर से एक बार नॉक हो चुके हैं, तो ये दिक्कत भरी बात हो सकती है रेज को डीसी के बंदों के लिए, लेकिन उनको रिवाइव करा जा रहा है, लियो ओपी अपनी टीम को भाई सभी मतलब सपोर्टर का जो प्रॉपर रोल होता है वो लियो ओपी अदा करते हुए टीम नंबर एट की तरफ चलेंगे, टीम नंबर 8 यहाँ पे बस रुक के भाई सब तरफ से बस वो किल उठा रही, लेकिन पुनिया यहाँ पे उत्कर्ष को नॉक कर देंगे विद दैट एम, लेकिन भाई क्रॉस भी नॉक हो जाएंगे, शूटर मैन अपनी टीम की तरफ से अकेले बंदे बचे वो उनको रिवाइव करना चाहेंगे, भाई रिवाइव कर दो आपके लिए भी अच्छा होगा, एक प्लेयर आपका अगर जिंदा होता है तो वो कुछ बहुत कुछ
आपके लिए परफॉर्म कर सकता है, लेकिन टीम नंबर 22 भी काफी नजदीक आ चुकी है, तो सभी तरफ फाइट चल रही है, जोन काफी ज्यादा ओपी बना है, बस एक कंपाउंड है आपके लिए, बाकी सभी जोन पूरा जोन ओपन में। टीम नंबर 22 जो कि टीकेएम का स्क्वाड है, आई थिंक फोर मैन स्क्वाड, ओके फोर मैन ही भाई इनका आईजल करते हैं ओपीएफ। अगर आप चार बंदे लास्ट जोन तक लेके आते हो, जो मतलब सेकंड लास्ट थर्ड लास्ट जोन आप लेके आते हो, तो ये मतलब क्या ही बोलो, बहुत सही डिसीजन होता है। लेकिन यहाँ पे दोनों ओपी ने एडब्ल्यू में का चटकर लगा चुके, वो टीम नंबर 11 के बंदे वेनम ओपी नॉक हो जाएंगे, उनको रिवाइव की प्रोसेस चालू हो गई है, पीके उनको रिवाइव दिए जा रहे हैं, लेकिन उनको भी जोन में जाना है, तो ये दिक्कत भरी बात हो सकती है। इनको ओपन से ही जोन में जाना है, डीसी की टीम यहाँ पे उनको दिक्कत दे सकती है। टीकेएम के क्यूपिड यहाँ पे नॉक पड़े, उनको रिवाइव दिया जा रहा है, लेकिन ये अभी जोन में तो इनको दिक्कत देने वाली कोई है नहीं, लेकिन इनको ओपन से आना है। टीएस के बंदे यहाँ पे हो जाएंगे खत्म, जो कि उनको ओपन से आना था, तो वही बात होगी। लियो ओपी यहाँ पे वेन ओपी का किल कंफर्म करेंगे, लियो ओपी पिक को भी नॉक करने के, दो किल्स उठा चुके हैं लियो। लियो भाई का काफी बढ़िया प्रदर्शन अपने को देखने को मिला है। डिस्ट्रॉयर हो जाएंगे नॉक डीसी के 70 ओपी के तरफ से, लेकिन एक ही पत्थर के पास तीन बंदे, अगर कोई टीम से यहाँ पे इतना दूर नेट जाना भी पॉसिबल नहीं किसी टीम्स का, लेकिन टीम नंबर 8 यहाँ पे सैंडविच पोजीशन में फंस सकती है, क्योंकि उनके पीछे टीम नंबर 22 और सामने टीम नंबर 19, दोनों टीम्स फोर मैन स्ट्रांग है, और टीम नंबर 8 बस दो बंदे उनके बच्चे। तो गाइस जो जो देख रहे हो लाइक एंड सब्सक्राइब करना भूलना मत, जो जो नए बंदे देख रहे हो लाइक एंड सब्सक्राइब करना भूलना मत। लाइक एक हो गए क्या आपने आज 250 सब्सक्राइबर देखना चाहेंगे, एक सब्सक्राइबर चाहिए, एक सब्सक्राइब कर दो जनता, एक सब्सक्राइबर चाहिए अपने को। सीए के बंदे दिनों पे यहाँ पे डिस्ट्रॉयर को फिर से नॉक कर देंगे, भाई दिनों पे क्या ही एडब्ल्यू एम चल रहे, अभी क्या अभी अपने को दो नॉक देखने को मिले थे, लेकिन उत्कर्ष भाई फिर से नॉक हो जाएंगे। 70 ओपी यहाँ पे दिक्कत देते हुए ये थोड़ा वो कॉल आया था तो उसमें भटक गया मैं, गलती से इधर उधर निकल जाता हूँ मैं। ब्लिंक ओपी फ्लैंक एंगल निकलते हुए अपनी टीम की तरफ से, वो जा चुके हैं ऊपर, रैप करने की कोशिश चल रही है, लेकिन ये रैन ओवर देखने को मिला पुनिया को, भाई पुनिया को रैन ओवर कर चुके हैं ब्लिंक ओपी की पोजीशन पता है अभी डीसी की टीम को, और क्लोज लियो ओपी काफी क्लोज आ चुके हैं, 10 HP पे बचे ब्लिंक, अगर एक नेड कनेक्ट होता है तो दिक्कत भरी बात हो सकती है। ब्लिंक ओपी ने यहाँ पे एक नेड कर चुके हैं, लेकिन डिस्ट्रॉयर ने यहाँ पे लियो ओपी को कर चुके हैं नॉक, अच्छा खासा यहाँ पे फ्लैंक एंगल निकाला था, लेकिन उसका अगर आप ओपन में जाते हो तो कोई भी टीम्स आपको पनिश कर सकती है, लेकिन यहाँ पे अच्छा खासा सपोर्ट आता हुआ डिस्ट्रॉयर की तरफ से, इग्नाइट लियो खत्म हो जाएंगे, इतना अच्छा खासा प्रदर्शन करने के बाद भी वो खत्म हो चुके हैं। लियो 70 ओपी के पास नेड आया था जिसका काम उनको काफी ज्यादा डैमेज पड़ा है, लेकिन दोनों ओपी यहाँ पे एक बंदे को नॉक करेंगे, डिस्ट्रॉयर नॉक हो चुके हैं, ब्लिंक ओपी यहाँ पे रन आउट करने की कोशिश कर रहे थे, वो हो चुके हैं नॉक। टीकेएम के बंदे काफी दिक्कतों में फंसते हुए, ग्रीम अपने टीम के अकेले बंदे बचे, रेज को वो नॉक कर देंगे, दिनों को भी वो नॉक कर देंगे, 70 ओके 70 ओपी ने उनका किल कंफर्म करके अभी 1v1 का फाइट बचा है। उत्कर्ष वर्सेस 70 ओपी बूस्ट करने की कोशिश, लेकिन उत्कर्ष भाई के पास हेलमेट नहीं है, तो ये दिक्कत वाली काफी दिक्कत वाली बात हो सकती है। उत्कर्ष भाई को पोजीशन नहीं पता है तो ये दिक्कत भरी बात हो सकती है, और नेड काफी ज्यादा शॉर्ट रह गया 70 ओपी को, आई थिंक उनकी पोजीशन पता है, और एक नेड करा है, ये अगर नेड कनेक्ट होता है तो नहीं, ये उनको नहीं पोजीशन पता है, अगर मतलब उनको एंगल पता है लेकिन एग्जैक्ट पोजीशन उनको नहीं पता है, और उनके पास में एक नेड आ चुका है, लेकिन ये कवर में तो डैमेज तो नहीं पड़ेगा, लेकिन मौली काफी नजदीक आ चुका था। उत्कर्ष भाई 1v1 फाइट दिया, कौन निकलता है देखना चाहेंगे, लेकिन यही 70 ओपी यहाँ पे विनर अपने गेम के लिए अपनी टीम की तरफ से लास्ट किल निकाला, और विनर विनर चिकन डिनर ले जाती हुई डीसी की टीम, काफी ओपी प्रदर्शन, 1v1 का फाइट था लास्ट में, जो 70 ओपी अपनी टीम के लिए निकालेंगे, और उत्कर्ष भाई के पास यहाँ पे हेलमेट नहीं था तो उसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा है। डीसी की टीम काफी अच्छा प्रदर्शन ये गेम में करते हुए, 6, 4, 10 और 15 किल डीसी की टीम के पास, भाई कतई ओपी, 15 किल चिकन डिनर डीसी की टीम निकालेगी। सीआई की टीम के पास 6 किल है, #2 पे रहेगी। टीकेएम का स्क्वाड यहाँ पे पाँच किल के साथ यहाँ पे #3 पे रहेगा। साइनाइड की टीम पुनिया भाई ने 7 किल्स अकेले बंदे ने अपने लिए निकाल चुके, वो #4 पे रहेंगी। टीम नंबर 5 के पास यहाँ पे 1 किल है,
टीम नंबर सिक्स के पास यहाँ पे 5, 6, 7, 8 किल्स है। टीम नंबर सेवन के पास 0 किल्स रहेंगे। मीके स्क्वाड के पास यहाँ पे 0 किल्स रहेंगे। इग्नेट के स्क्वाड के पास यहाँ पे 5 किल रहेंगे हैशटैग 9 पे। एजी के स्क्वाड के पास यहाँ पे 6 किल्स रहेंगे हैशटैग 10 पे। एक्जेलराइट के पास यहाँ पे 1 किल के साथ हैशटैग 11 पे रहेंगे। एक्जेलराइट का स्क्वाड के पास यहाँ पे 1 किल है वो हैशटैग 11 पे रहेंगे। टीम नंबर 12 के पास यहाँ पे 2 किल्स है। कर्स के स्क्वाड के पास यहाँ पे 7 किल्स है हैशटैग 13 पे रहेंगे। ओआरडी के स्क्वाड के पास यहाँ पे 0 किल्स है हैशटैग 14 पे रहेंगे। टीम नंबर 15 के पास 3 किल्स है हैशटैग 15 पे रहेंगे। ओके 15 नंबर टीम है क्या विंचेस्टर स्पोर्ट्स यहाँ पे 0 किल्स के साथ हैशटैग 16 पे रहेगी। एफबी की टीम यहाँ पे 0 किल्स के साथ हैशटैग 17 पे रहेगी। आईएसजी का स्क्वाड यहाँ पे 1 किल के साथ हैशटैग 18 पे रहेगा। एक्जिलर 7 का स्क्वाड यहाँ पे 3 किल्स के साथ हैशटैग 19 पे रहेगा। 20 टीम्स के पास यहाँ 20 नंबर टीम के पास यहाँ पे 1 किल है। अकेले ट्रायनॉक्स जो थे उन्हें 3 किल्स अपने टीम के लिए निकाल चुके हैं हैशटैग 21 पे रहेंगे। 22 के टीम नंबर 22 के पास 1 किल्स होगा 31 टीम का यहाँ पे 0 किल्स के साथ हैशटैग 23 पे रहेगी और 2 किल्स के साथ हैशटैग 24 पे रहेगी X4Y की टीम। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू गाइज आज का सब गोल कंप्लीट करने के लिए।